नमस्कार, अ वेरी वार्म एंड म्यूजिकल वेलकम टू वन एंड ऑल ऑन दिस वर्चुअल प्लेटफॉर्म ऑफ टू डेज नेशनल वेबिनार ऑर्गेनाइज बाय त्रिवेणी देवी काशीनाथ अग्रवाल मैनेजमेंट डेवलपमेंट सेंटर इन कोलैबोरेशन विद फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स द महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू थैंक अवर ऑनरेबल वाइस चांसलर सर एंड पेट्रन ऑफ दिस वेबिनार प्रोफेसर परिमल व्यास की, जिन्होंने बहुत ही शॉर्ट नोटिस पर हमें इस वेबिनार की अनुमति प्रदान की और ढेर सारी शुभकामना भी दी है। साथ ही साथ मैं हमारे यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार डॉक्टर के एम चुड़ासमा सर का भी आभार व्यक्त करता हूं कि जिन्होंने सभी पेपर फॉर्मेलिटीज को जल्द से जल्द पूरी करके इस वेबिनार करने में हमें सहायता किया। अब मैं एज अकॉर्डिंग टू अवर इंडियन ट्रेडिशन, किसी भी कार्य की शुरुआत से पहले हम भगवान को याद करते हैं, तो मैं हमारी ही फैकल्टी की भूतपूर्व विद्यार्थिनी और हाल ही वो हमारी फैकल्टी में एज अ विजिटिंग प्रोफेसर सेवा दे रही है, केतकी बोर्ड बोले दासर क्या, को इनवाइट करता हूं कि वो एक प्रार्थना से इस कार्यक्रम की शुरुआत करें। हेलो, जय सरस्वती शारदे, जय सरस्वती शारदे, जय सरस्वती शारदे, जय सरस्वती शारदे। सकल विद्या स्वामिनी तुम, सकल विद्या स्वामिनी तुम, सर्वशास्त्र दिशारे मा, जय सरस्वती शारदे, जय सरस्वती शारदे, जय सरस्वती शारदे, जय सरस्वती शारदे। I request you to please mute your mic. Now I would like to invite the Director of Management Development Center, Professor Uma M. Ma'am, for this welcome speech. But before that, I would like to give a brief introduction of Uma Ma'am. Professor Uma M. Ma'am was the former head of Food and Nutrition Department, former Dean of Faculty of Family and Community Sciences, and also a former Senate and Syndicate member of the Maharaja Sayajirao University of Baroda. She is a well-renowned researcher as well as a member on the panel of many government bodies. She has been providing her service as a professor for the last many decades. We are pleased that we are doing this program under her guidance and leadership. I would like to invite Professor Uma M. Thank you, Chirag, and good evening, everyone. Welcome, ma'am. Respected Honorable Vice Chancellor Professor Parimal Vyas, today's lead expert and renowned music guru and thinker, Pandit Hemant Kothari, Dr. Rajesh Kelkar, Head of the Department of Vocal Music, the Maharaja Sayajirao University of Baroda, Professor Prabhakar Dabade, Dean, Faculty of Performing Arts, I can see Professor Gaurang Bhavsar, and other distinguished guests, along with Chirag Solanki, today's webinar coordinator, all the participants and friends. On behalf of the Management Development Center, the Maharaja Sayajirao University of Baroda, in collaboration with the Faculty of Performing Arts, it is my pleasure and privilege to extend a warm welcome to all of you to today's national webinar
on music for body, mind and soul. Now there is a saying that our mind is an entire world, heart an entire cosmos, and soul an entire universe. Now, if we have to achieve and be happy in our life, we have to be making our life a truly rewarding experience and fulfilling life. One must have a balance between the soul, mind, and the body. Now, harmony in the soul, mind, and body, the three components, is the key to attain happiness and wellness, and therefore it should be one of the important aspects to be looked into in today's materialistic world, more so during this pandemic times. In today's competitive world, the balancing soul, mind and body is of prime importance. And unless we are able to strike a balance, we will not be able to progress happily in our life. And I think this is the right time where we are interacting with our experts who will guide us in helping us in making our journey of life a truly rewarding experience. Looking forward to your guidance, and I wish all the best for the success of today's program. Thank you. Thank you so much, ma'am, for your inspiring words. और एक बार मैं सभी जितने भी लोग इस यहाँ पर जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपने माइक्स को म्यूट कर दें ताकि बीच में डिस्टरबेंस ना हो. और अब मैं हमारे डीन प्रोफेसर प्रभाकर दाभाड़े सर से विनती करता हूँ कि हमें आशीर्वचन दे. बट बिफोर दैट आई वुड लाइक टू गिव अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट हिम. प्रोफेसर प्रभाकर दाभाड़े इज डीन फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स एंड हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ ड्रामेटिक्स एट द महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा. He is a professional theater practitioner since last 36 years. He is having vast theater experience in direction, stagecraft, set designing, light design, production and acting. In his career of 3.5 decades, he has directed 70 plays till date. He is having 28 years of experience, teaching experience with expertise in performing arts, including production, designing and oversight. He also worked with NCPA, Doordarshan and ISRO. Professor Dabhade was awarded research fellowship by UGC in the year 1995 and also awarded junior fellowship by Government of India for the period of 2 years in the year 2000. Currently, Professor Dabhade is the member on the panel of many government bodies. I would like to request her to please give the welcome speech. Thank you. Good evening, everybody. Today I welcome you on behalf of our MSU Fraternity Management Development Center, Faculty of Performing Arts, the Maharaja Sayajirao University. I welcome you all to join with us. We have a 2 days webinar on music for body, mind and soul, where we have a distinguished guest, Sir, academician and musical personalities and practitioner, Dr. Rajesh Kedekar and Pandit Hemant Kothari. I request you all, please unmute your mic so that I can speak and you can hear it very clearly. So, these two personalities who are having a vast experience in music, I always admire of both of them. They have a very
very very knowledgeable person in the musical fraternity. I hope and I wish you will get all the answers of music from them. They will discuss on the importance of music in our social and as well as mental health, as well as cultural health for the human being. And on the second day, we have a very important session, which is related to Tabla Shiksha Ke Chaturvidh Ayam, where we have a lecture on Professor Gaurang Bhavsar, Praveen Jadhav, and Dr. Manoj Mishra. They will talk on Tabla Shiksha Ke Chaturvidh Ayam. मैं आप सभी को वेलकम करता हूं और आशा करता हूं कि आप ये दो दिन जो लेक्चर सुनेंगे उसमें आपको काफी सारी आपकी जो जितनी भी म्यूजिक से रिलेटेड, तबला से रिलेटेड जितने भी अपने पास प्रश्न है उसके आपको जवाब मिल जाएंगे. थैंक यू. थैंक यू सो मच सर. मैं एक बार फिर से इस प्लेटफॉर्म से जुड़े सभी गुरुजनों, हेड्स ऑफ द डिपार्टमेंट्स, एक्सपर्ट्स और हमारे साथ जितने भी टीचर्स और विद्यार्थी जुड़े हुए हैं उनका स्वागत करता हूं. और अब मैं हमारे आज के इंटरव्यूअर और एक्सपर्ट डॉक्टर राजेश केलकर, हेड डिपार्टमेंट ऑफ वोकल म्यूजिक एंड सेनेट एंड सिंडिकेट मेंबर ऑफ द महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा का स्वागत करता हूं. उनके बारे में मैं यह कहूंगा कि संगीत समाज सेवी जैसा जिनका व्यक्तित्व है, विद्यार्थियों के प्रिय एवं संगीत के एक्सपोनेंट के तौर पर उनका हमेशा योगदान रहता है. आपने देखा होगा कि ये लॉकडाउन के दरमियान जितने भी वेबिनार्स पूरे भारत वर्ष में हुए हैं उसमें कई वेबिनार में उन्होंने अपना व्याख्यान दिया है. तो ऐसे मल्टी डायमेंशनल और एस्थेटिकल विजन रखने वाले डॉक्टर राजेश केलकर जो हमारी यूनिवर्सिटी कैसे भूल सकती है. मैं हमारे गुरु तुलनीय और अनेक विषयों पर प्रभुत्व रखने वाले ऐसे डॉक्टर राजेश केलकर का क्या परिचय दूं? उनका कार्य ही उनका परिचय है. मैं सर को आमंत्रित करता हूं कि वो आज के एक्सपर्ट पंडित हेमंत कोठार जी का परिचय करवाए और आज का ये सेशन प्रारंभ करें. ओवर टू सर. नमस्कार. आई एम वेरी मच डिलाइटेड टू बी ऑन द प्लेटफॉर्म ऑफ एमएस यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा वंस अगेन विद द ब्लेसिंग्स एंड गाइडेंस ऑफ our honorable vice chancellor professor parimal vyas sir, registrar dr k n chudasma, syndicate senate members and the entire fraternity, teaching and non teaching fraternity of ms university of baroda. I am highly delighted to have my one of very closest friends in my life who have always inspired me, none other than pandit hemant kothari. Though we are very friendly, but today he is amongst us as a pandit of a subject that is called music, which we all love immensely. Hemant ji is very much our own student of our own product of MS University of Baroda, where he did his textile engineering bachelor's in science and master of performing arts in music with gold medals. His career in music is very shining. It has been shining ever since he joined the Faculty of Performing Arts as a student. I have witnessed very gradual, steady growth in his musical career. And many dimensions were added, many facets were added into his personality. I would quote some of them. I mean, apart from being singer, performer, thinker, composer, seeker, philosopher, he's a great mentor and guru of Indian classical music. And all that he has achieved through various platforms with the blessings of so many gurus, such as his own father, Pandit Dinkar Kothari ji, Professor Narayan Rao Patwardhan ji, Gayana Acharya Pandit Madhusudan Joshi ji, and many others. He has been a visiting faculty of
at Pandit Deen Dayal Petroleum University in Gandhinagar. He has been awarded Senior Fellowship Award by the Ministry of Tourism and Culture, Government of India. He has been running an academy, Swaranand Academy of Music, where he has been imparting training to from beginners to the advanced students. And so far in last more than 2.5 decades, he has produced many distinguished talented students from his own academy. He has been a great author, and his publications have been widely recognized on different print media, electronic media, and so on. He has been president of Swarayan, a platform for excellence in music, as well as Dinkar Memorial Institute of Classical Music. He has been engaged for many years in research on therapeutic usefulness of Indian raga music. So I'm very happy to have such a multi-talented personality amongst us to throw light on sound, music, and its effect on mind, body, and soul. Friends, we know there are many conceptions and misconceptions that ultimately doesn't necessarily help us or guide us on the right path. So all those confusions, particularly in the community of Indian classical music practitioners, it is highly required to, you know, clear those confusions so that the proper way, proper direction has been received by people like us. And I've thought Pandit Hemant Kothari is very right person for that. Before I would request him to start on his topic, I would like to acknowledge the presence of what to call him, whether Pandit, professor, doctor, I don't know. But very renowned personality is there amongst us, Pandit, Doctor, and Professor Mukesh Garg. I bow down to you. Sangeet Kshetra mein aapne aur Pandit Devendra Verma ji ne jo karya kiya hai, mujhe lagta hai ki do tanpure ek kalakar ko उन्नति के पथ पर अग्रेसर करते हैं, वैसे ही ये ऐसे अखंड बजने वाले तानपुरे हैं जो भारतीय संगीत की संगीत धारा को अविरत बहाने में मदद कर रहे हैं। पंडित देवेंद्र जी और पंडित मुकेश गर्ग जी, इतने मूर्धन्य व्यक्तित्व हमारे बीच में है, उपस्थित है, उनका भी मैं स्वागत करता हूँ। साथ ही डॉक्टर राहुल स्वर्णकार, डॉक्टर अवधेश प्रताप सिंह तोमर, ये भी तबला डग्गा की जोड़ी है जो कि सागर में डॉक्टर हरिसंग गौर यूनिवर्सिटी में दो ध्रुव तारों की तरह पूरे मध्य प्रदेश में इतने सक्रिय हैं कि क्या बात है। और उनकी सक्रियता अभी पूरे पूरे देश में भी फैल रही है, और नव युवक है, उत्साही प्रोफेसर्स हैं, वो हमारे बीच में उपस्थित है। उसके साथ साथ हमारी फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स के कई प्रोफेसर्स, एमएस यूनिवर्सिटी के कई प्रतिनिधि प्रोफेसर्स इस वेबिनार में उपस्थित है, उनका मैं हृदय से स्वागत करता हूं। जैसे कि आप जानते हैं, इस वेबिनार का केंद्र बिंदु है म्यूजिक फॉर बॉडी माइंड एंड सोल। उसके ऊपर प्रकाश डालने के लिए मैं आमंत्रित करूंगा पंडित हेमंत कोठारी जी। पंडित जी, ओवर टू यू। नमस्कार। वाह, इतनी अच्छी इंट्रोडक्शन करने के बाद में मुझे बहुत ही अपलिफ्टेड लग रहा है। पता नहीं ये सब ये मेरे लिए कितना सही है, परंतु उनकी जो भी उन्होंने मेरे बारे में कहा उससे मैं बड़ा प्रसन्न हुआ। सभी महानुभाव यहाँ जो प्रेजेंट है उनको मैं पहले नमन करता हूँ, खास करके मुकेश जी को। काफ़ी सालों के बाद में मैं उनको देख रहा हूँ, बड़ा ही आनंद हुआ। और ऐसे देखा जाए तो आप जैसे गुणी लोगों के साथ में चर्चा करते हुए कुछ जानते हुए हम बड़े हुए। सो आपको मैं कुछ सुनाऊँ ऐसी परिस्थिति में तो हूँ नहीं, परंतु जो भी इस विषय के बारे में मैं कुछ जानने का प्रयत्न किया है वो मैं आपके सामने रखने का प्रयत्न करूँगा।
हालात कितने बदल गए, कम्युनिकेशन के साधन बदल गए, जरिए बदल गए, विचार बदल गए, और पता नहीं और क्या क्या बदलने वाला है। काफी सारा बदल ये धीरे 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 अपने समाज में बदल होता हुआ दिखाई दे रहा है। परंतु जो भी हो, जैसा भी हो, जो कम्युनिकेशन है वो सबसे महत्वपूर्ण अंग है। वो ऐसे थोड़ी ना कोई चीज होती है, जैसा कि अभी एक श्लोक है, नादेन व्यज्यते वर्णः पदम वर्णात् पदाद्वचः वचसो व्यवहारोऽयं नादाधीनम् इदं जगत्। संपूर्ण जग नाद के अधीन है, ऐसा इसका कहने का तात्पर्य है। मतलब जो भी समाज में कुछ, जो भी कुछ बातें बन रही है, चल रही है, आगे बढ़ रही है, सब गतिविधियां चल रही है, उसके मूल में कम्युनिकेशन है। और कम्युनिकेशन के जरिए ही हम आगे बढ़ते हैं, अपने आप को एक्सपांड करते हैं, समाज को जोड़ते हैं, समाज में कई सारे विचारों का आदान प्रदान करते हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। तो एक्चुअली क्या है कि वी आर सराउंडेड बाय ओशन ऑफ साउंड। हम पूरे इर्द गिर्द नाद या तो साउंड, जिसको हम कहेंगे, हम ध्वनि से बात करेंगे, तो ध्वनि से हम पूरे इधर इर्द गिर्द समाये हुए। मतलब हम जो आवाज, जो है आवाज को कभी अपने कानों पर आने से रोक नहीं सकते, वो आता ही है। और वो आता है, वो अपने साथ में कुछ ना कुछ अर्थ लेकर आता है। सो वी आर सराउंडेड बाय साउंड, वी कैनॉट स्टॉप लिसनिंग टू साउंड। इवन जब हम किसी ऑपरेशन थिएटर में भी अगर होंगे बिछाने पर, तब भी हमारा कान जो है वो सुनने का बंद नहीं करता है, वो सुनते ही रहता है। सो दूसरी बात ऐसी कि जैसे हम जन्म से लेकर मृत्यु तक हर हर मुकाम पर हम ध्वनि से जुड़े हुए, साउंड से जुड़े हुए, संगीत से जुड़े हुए, हर जगह पर कुछ ना कुछ प्रकार का संगीत हम सुनते आए हैं और सुनते जाते हैं और आगे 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 बढ़ते जाते हैं, हम डेवलप हो जाते हैं। तो साउंड को हम कभी मना नहीं कर सकते, तो सुनना ही सुनता ही है, सुनना ही पड़ता है। सो वी आर सराउंडेड बाय द साउंड, वी आर इन द ओशन ऑफ साउंड। वैसे संगीत के जो तत्व है, मूलभूत तत्व है, जिसको हम कहेंगे लय और स्वर, या तो लय और नाद, या तो लय और आवाज के तस्से, तो ये तत्व जो है वो तो मौजूद है नेचर में, जहाँ कहाँ है। देखो हम जैसे कि हम चलते हैं तो लय में चलते हैं, दिन रात होता है तो लय भी, उसमें भी लय है। एक साल में पृथ्वी पूरा प्रदक्षिणा करती है सूर्य को, सूरज को, वो भी लय है। सो हमारी श्वासें चलती है, वो भी लय है। वैसे हम बोलते हैं या तो कुछ कम्युनिकेट करते हैं, वो स्वर है। कई तरह के आवाज हमारे कान पर आते, वो आवाज है, वो आवाज है एक प्रकार के। तो ऐसे आवाज और लय, इससे हम राइट फ्रॉम बिगिनिंग जुड़े हुए हैं। वो तत्व नेचर में उपस्थित है। अभी जैसे कि समुद्र की आवाज है, पक्षियों की आवाज है, ये सब नेचुरल साउंड है। और कुछ साउंड ऐसे कि जो मैनमेड साउंड है, परंतु हम साउंड में बड़े हैं, बड़े होते हैं, पले हैं, खुले हैं, और उसी को लेकर हम आगे चल रहे हैं। तो हमारा मतलब जो प्राचीन थियरी है वो भी ऐसी कहती है कि बिग बैंग थियरी, कि जो ये पूरा जो जगत की निर्मित हुई है वो भी एक साउंड के जरिए हुई है। एक बड़ा ही विस्फोट हुआ और उसमें एक प्रणव का ध्वनि निर्माण हुआ और उसके अंदर से ये सब विश्व निर्माण हुआ, ऐसा हमारे शास्त्र ग्रंथों ने कहीं ना कहीं कहा है। तो साउंड के साथ में हम जुड़े हुए और पूरा जो हमारा व्यक्तिमत्व है वो साउंड के साथ में जुड़ा हुआ है। साउंड के साथ हम कभी उसको बंद नहीं कर सकते। तो कम्युनिकेशन जो भी हम करते हैं, ऐसा कहा जाता है एक रिसर्च के मुताबिक कि 38% कम्युनिकेशन जो है वो पिच, टोन और वॉल्यूम, इसका उसमें योगदान है हमारे कम्युनिकेशन का। 55%
कम्युनिकेशन का योगदान है वो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, जिसको देह बोली कहेंगे वो है, और 7% वो लैंग्वेज या बोली से संबंधित होता है, ऐसा एक रिसर्च में मैंने पढ़ा है, सुना है। एक बात मैं अभी पैसे फिर से क्लियर कर देता हूँ, चाहना चाहता हूँ कि मैं कोई डॉक्टर या वैद्य हूँ नहीं, मैं म्यूजिशियन हूँ, और इस विषय को लेकर मुझे दिलचस्पी थी, इसके लिए मैंने इसमें काफ़ी सारा अध्ययन करने का प्रयत्न किया, और अध्ययन करते करते जो भी बातें मुझे मिली, मेरी समझ में आई, उसको मैं आपके सामने रख रहा हूँ। ऐसे बहुत मतलब कि इस समय पर अगर मैं याद करना चाहूँगा तो मैं पद्मभूषण प्रोफेसर आरसी मेहता साहब को जरूर याद करूँगा, क्योंकि इस विषय के बारे में मेरे दिमाग में कीड़ा डालने वाले वो है, ये विषय का तुम अभ्यास करो। उन्होंने मुझे इंस्पायर किया कि ये विषय का अभ्यास करो, और फिर बाद में ऐसा ऐसी घटना बनी कि दिल्ली में एक संस्कार भारती का एक 3 दिन का शिविर था, वो अटेंड करने में गया था, तो बाजू में एक पुस्तक प्रदर्शनी थी, तो वहाँ पर मुझे शाम को मैं घूमने गया था, तो मुझे वो म्यूजिक थेरेपी का एक किताब मिला, और उस समय मैं जब वापिस आया तो देहरादून से वापिस आया तो करीब करीब 22-23 घंटे गाड़ी में बिताने पड़े थे, उस समय दरमियान वो पूरी किताब मैंने पढ़ दी, तो उससे मुझे इस विषय में और दिलचस्पी बनी, शुरू हुई, और फिर वो वहाँ से लेकर जो चलता हुआ और मैं उसमें उतरते गया, और फिर जो भी इंफॉर्मेशन मुझे मिलती गई उससे मुझे ये पता चलने लगा कि ये विषय कितना विशाल है, कितने बड़ा आयाम उसके अंदर है, कितने सारे विषयों को ये टच करता है, स्पर्श करता है, मतलब ये ऐसे अप्लाइड साइंस है, अप्लाइड विषय है, सीधा संगीत है ऐसा नहीं बोल सकते, बट संगीत का एक एप्लीकेशन है, परंतु यह एप्लीकेशन के कितने सारे आयाम है, जगत में कितने सारे लोगों ने कैसे कैसे प्रयत्न किए इस विषय को समझने के लिए, ऐसी दिलचस्पी जगती हुए मैं इसको पढ़ते गया, नॉलेजेबल लोगों के साथ में बात करते गया, कुछ सेमिनार अटेंड करते गया, और उसमें से मुझे जैसी भी इंफॉर्मेशन मिली है, जो भी मैं समझ पाया हूँ, वो मैं आपके सामने रखने का प्रयत्न कर रहा हूँ। तो ये जो जैसा मैंने बताया कि कम्युनिकेशन 38%, 55% और 7% पिच टोन वॉल्यूम, नॉन वर्बल और लैंग्वेज यानी बोली, तो ये ऐसा उसमें मैंने पढ़ा है। तो प्रॉपर्टीज ऑफ साउंड जिसको हम कहेंगे, वो उसकी मेन प्रॉपर्टीज क्या है, तो उसको एक फ्रीक्वेंसी है, उसको एक लाउडनेस है, उसकी एक टिम्बर है, और संगीत के हिसाब से देखें तो उसको स्पीड ही, उसकी गति, उसकी लय है। फिजिक्स सिर्फ 3 प्रॉपर्टी का जिक्र करता है, फ्रीक्वेंसी, लाउडनेस एंड टिम्बर, परंतु संगीत उसके साथ में उसकी लय का भी जिक्र करता है। तो फ्रीक्वेंसी माने क्या कि कोई भी साउंड होता है, साउंड एट द बेस क्या है, साउंड यानी एक वाइब्रेशन, किसी भी एक सोर्स से बने, जो सोर्स है साउंड का वो हवा में वाइब्रेशंस पैदा करता है, और वो वाइब्रेशन जब किसी सर्टन फ्रीक्वेंसी से, सर्टन फ्रीक्वेंसी दैट मीन सर्टन साइकल्स पर सेकंड, वो किसी विशिष्ट गति से बढ़ जाते हैं तो वो ऑडिबल हो जाते हैं, और हमारे कानों की जो ऑडिबल रेंज दिखाई गई है वो 20 साइकल्स पर सेकंड टू 20,000 साइकल्स पर सेकंड इतनी बताई गई है। हालांकि सभी को इतना सारा सुनाई देता ऐसा नहीं है, हर एक की अपनी अपनी कान की रेंज होती है, किसकी कान जितने पावरफुल हो उतना उसको ज़्यादा रेंज सुनाई देगी, कम पावरफुल होगा तो कम सुनाई देगी, परंतु ये टोटल ऑडिबल रेंज इतनी है। तो साइकल्स पर सेकंड मतलब जो हवा में तरंगे पैदा होती है, वो तरंगे जब किसी एक पॉइंट से गुजरती है और वो पर सेकंड जितनी भी तरंगे वहां से गुजर गई उसको उस साउंड की फ्रीक्वेंसी ऐसा कहते हैं। उसके अलावा उसमें क्या है, ये फ्रीक्वेंसी से रिलेटेड जो बात है वो पिच है, मतलब हायर द फ्रीक्वेंसी हायर इज द पिच, बट पिच इज अ साइकोलॉजिकल फिनोमिना, मतलब साइकोलॉजिकल इसके लिए है, वैसे तो जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ती है पीच बढ़ती है, परंतु पीच को हम रिलेटिवली सुनते हैं, मतलब कि सा से रे ऊपर है, रे से ग ऊपर है, परंतु ग से रे नीचे है, मतलब रे के बारे में अगर ग के परिप्रेक्ष्य में बात करेंगे तो हम कहेंगे कि भाई रे कम है, कम फ्रीक्वेंसी है, सा के परिप्रेक्ष्य में बात करेंगे तो भाई सा से ऊपर है, मतलब ये ऊपर नीचे वाला जो लैंग्वेज है उसके लिए उसको एक साइकोलॉजिकल पिच, ऐसा पिच ये जो है वो साइकोलॉजिकल टर्मिनोलॉजी ऐसा कहा गया है। वो उसी प्रकार से फिर आगे उसको एक दूसरी बात है कि उसको लाउडनेस है, तो लाउडनेस मतलब क्या, लाउडनेस मीन्स एनर्जी कंटेंट ऑफ दैट साउंड,
और एम्पलीट्यूड, मतलब एक ही आवाज वो धीमे से सुनाई दी और उसी आवाज बड़े से सुनाई दी, तो उसकी एम्पलीट्यूड बढ़ गई। एम्पलीट्यूड कम होना मीन्स धीमा आवाज सा सा, तो ये एम्पलीट्यूड जैसी बड़ी वैसी वही फ्रिक्वेंसी परंतु ज्यादा वॉल्यूम में हमें सुनाई दी। तो जो लाउडनेस जो है वो वॉल्यूम जो है वो एक दूसरी प्रॉपर्टी है साउंड की। तीसरी प्रॉपर्टी उसकी टिम्बर। टिम्बर यानी क्या कि साउंड की ऐसी प्रॉपर्टी कि जिसकी वजह से वो एक साउंड हमें दूसरे से अलग सुनाई देता है। मतलब अगर 10 लोग एक सा गा रहे हैं तो 10 लोगों का सा तो सा ही है, उसकी फ्रिक्वेंसी वही है, पीच वही है, परंतु हम आँख बंद करके भी हमें पता चलता है कि ये राजेश जी का सा है, ये प्रभाकर जी का सा है, लाइक दैट। तो ये जिस वजह से हमें पता चलता है उसको, उस आवाज की टिम्बर या तो उसकी जाति या तो टोनल कलर ऐसा कहते हैं। सो ये एक तीसरी प्रॉपर्टी है जो हर किसी साउंड के साथ में जुड़ी हुई है। अभी ये तीनों प्रॉपर्टी मैंने बताया क्यों, क्योंकि ये तीनों प्रॉपर्टी का महत्व बहुत ही अधिक है कला के संदर्भ में भी और थेरेपी के संदर्भ में भी। क्योंकि जो भी बात बनती है, जो भी संगीत बनता है, वो संगीत में तीनों चीजों का आपस में मेल होता है। हम रियाज करते तो क्या करते हैं, रियाज करते तो अपनी आवाज को कमाने का प्रयत्न करते। कमाने का मीन्स क्या, ढूंढने का प्रयत्न करते कि हमारी आवाज अच्छे से अच्छी कैसी हो। तो ये अच्छे से अच्छी होना मतलब उसकी टिम्बर को हम खोजते रहते अपने रियाज में कि मैं अगर ऐसी आवाज लगाऊ तो ये कैसी लग रही है, अगर दूसरी तरह से लगाओ तो ये कैसी लग रही है। तो ऐसे करते करते हर पिच लेवल पर मैं अपनी आवाज को साधना चाहता हूं ताकि हर पिच लेवल पर मेरी आवाज सुनने वालों को अच्छी लगे और अच्छी लगे। तो ये जो है ये चीज है मीन्स टिम्बर, इसको टिम्बर कहेंगे। और उसके साथ में मतलब जो फ्रीक्वेंसी है वो फ्रीक्वेंसी की ऊपर ज्यादा मतलब कि जो हम रचना करते वो रचना है, और ये वॉल्यूम है, वॉल्यूम से हम उसमें इमोशंस डालते कि जोर से बोले और धीरे से बोले, तो उससे जो एक अभिव्यक्ति का एक नया आयाम उसमें पैदा होता है। तो जैसे मतलब कि ये तीनों तीन बातें ये अभिव्यक्ति के संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण है। और जैसा मैंने बताया म्यूजिक के अंदर चौथी बात है वो उसकी लय, जो म्यूजिक उसकी बात करता है, उसके बारे में अभी नहीं बात करेंगे, आगे चलते हम। तो कम्युनिकेशन में ये सब चीजें हम इस्तेमाल करते हुए होते, जब हम बोलते हैं तब भी इस्तेमाल करते हैं, गाते हैं तब तो श्योरली इस्तेमाल करते हैं। फक्त बोलने और गाने के अंदर थोड़ा सा फर्क यह है कि गाना यानी सस्टेन का उपयोग है वो गाने में है, बोलने में सस्टेन का उपयोग उतना नहीं है। फिर भी सस्टेन का उपयोग थोड़ा सा अगर हम बोलने में लाते तो हमारा बोलना और प्रभावशाली होने लगता है। ये हम काफी सारे अच्छे अच्छे वक्तों को सुनते हुए, जैसे मैं फिर से मुकेश जी का नाम लूंगा, कि मुकेश जी जैसे वक्ता को जब हम सुनते हैं तब ये चीज हम महसूस करते हैं कि कितने अच्छे से वो अपने शब्दों को बोलते हैं, कितने अच्छे से वो उसका इसके लिए कितने अच्छे से वो मीनिंग कन्वे होता है। तो उसकी लय जो है वो लय का इस्तेमाल करते हैं, आवाज की ऊपर नीचे पन का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सब कुल मिलाकर वो जो परिणाम होता है, ये सब इन सब बातों का कुल मिलाकर परिणाम होता है। बोलने में हम ज्यादा रेंज इस्तेमाल नहीं करते, मतलब आवाज की ऊपर नीचेपन जो करते हैं वो एक लिमिटेड रेंज में करते हैं। दूसरी बात यानी कि जो आवाज का ऊपर नीचेपन करने का जो हमारा टप्पा है वो ऐसा नहीं होता कि सा से बाद में रे, रे के बाद में ग, ग के बाद में म, ऐसा नहीं होता है, वो इन बिटवीन कहीं भी हो सकता है बोलने में। हालांकि संगीत में ऐसा नहीं है, संगीत जब हम करते हैं संगीत में हम बहुत ही बड़ी रेंज का इस्तेमाल करते हैं, नीचे से फॉर एग्जाम्पल प से लेकर तार सप्तक के पंचम तक सामान्यतः जो कहा जाता है उसके नीचे भी आवाज जा सकती है, जाती है, उसके ऊपर भी जा सकती है। कई सारे कलाकार है, कई सारे घराने के कलाकार है जो अपनी आवाज को तीनों तीन सप्तक में बड़े अच्छे से करते हैं, तो वो अलग बात है। सामान्यतः पंचम से पंचम ये उसकी रेंज जो है उसके अंदर पूरा म्यूजिक का व्यवहार हम चलाते हैं या तो चलता है। तो वो बड़ी रेंज में हम म्यूजिक में इस्तेमाल करते, बोलने में कम रेंज होती है। म्यूजिक में सस्टेन है, बोलने में सस्टेन नहीं है, ठीक है। और म्यूजिक में जो हम जो मतलब म्यूजिक का फ्लो है वो लय के साथ में ज्यादातर जुड़ा हुआ है। बोलने में भी अपनी लय है, अपने फ्रीजिंग है,
तो ये फ्रेजिंग हम कैसे करते, किस प्रकार से करते, उसके मुताबिक वो कम्युनिकेशन क्या कहना चाहता है वो जाएगा। बड़ा ही पॉपुलर एग्जांपल सबको मालूम है, एक छोटा सा ही मैं उसका ये बताऊं। अगर मैंने ऐसा बोला कि मैं कल मुंबई से बड़ौदा आया, तो यहाँ पर मैं किस विषय पर फोकस डालना चाहता हूँ उसके मुताबिक इसको मैं बोलूँगा। मैं कल मुंबई से बड़ौदा आया, तो इसका मतलब है कि मैं आया, दूसरा कोई नहीं आया। मैं कल मुंबई से आया, तो मतलब है कि मैं कल आया, आज नहीं आया। मैं कल मुंबई से आया, तो बात बनती है कि मैं मुंबई से आया, दिल्ली से नहीं आया। वेरी सिंपल, एक अंडरस्टैंड करने के लिए मैं सिंपल ये उदाहरण से, मतलब ये इतनी सिंपल बात नहीं है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स, बहुत सारा कॉम्प्लेक्स है, परंतु समझने के लिए मैं ये बात कर रहा हूँ कि इससे मतलब जैसे हम एम्फसिस बदलते हैं, वैसे कम्युनिकेशन कैसे बदलता है। और दूसरा एक उदाहरण मैं ऐसे देता हूँ कि सस्टेन से क्या होता है कि उसमें थोड़े इमोशंस आ जाते हैं। मतलब अभी छोटे बच्चे अपने फादर से या तो फिर किसी व्यक्ति से कुछ मांगना चाहते तो कैसे बात करेंगे, पप्पा मुझे ला दो ना। अभी ये जो सस्टेन आया, ये सस्टेन से उसमें वो इमोशनल कंटेंट, पप्पा मुझे ला दो, ये बात अलग है, और जब पप्पा मुझे ला दो ना, ये बात अलग है। तो ये जो सस्टेन जो है वो इमोशनल कंटेंट की ओर निर्देश करता है, या तो फिर किसी बात के लिए अपनी जो बात को कहने का एक विशिष्ट तरीका उसमें ऐड हो जाता है। तो इस सब प्रकार से लेकर कम्युनिकेशन बनता है। और इस ये साउंड की प्रॉपर्टीज के बारे में हमने देखा, ये साउंड की प्रॉपर्टीज है। अभी आगे चलता हूँ, आगे का पॉइंट है कि ये साउंड की प्रॉपर्टीज है, बराबर है, ये सस्टेन है, सब बराबर है, ये सब बात हमने की, परंतु इसके मूल में क्या है। भाई म्यूजिक तो जब हम सुन पाते हैं, सुनते हैं, तभी वो म्यूजिक है। अगर हम सुनते ही नहीं है, सुने ही नहीं, तो कुछ नहीं है। मतलब हम सुनना चाहते हैं या तो फिर सुन पाते हैं तो वो म्यूजिक है। अगर हम सुन नहीं पाते तो कुछ नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई हम चंद्र पर गए और चंद्र पर अगर गाना गाएंगे तो कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो सुना ही नहीं देगा। या तो फिर कोई निर्वात ऐसे कुछ एक चेंबर में हम कुछ बोलना चाहते तो कोई मतलब नहीं है, कोई सुना ही नहीं देगा। तो मतलब सुनाई देना ये महत्वपूर्ण बात है, और सुनाई देने के पीछे जो अत्यंत महत्वपूर्ण अवयव जो अपने शरीर का है वो है अपना कान, कर्ण। ये बड़ा ही महत्वपूर्ण अवयव है। सबसे, अगर मैं अतिशयोक्ति न हो तो मैं एक कहना भी चाहूंगा कि सबसे महत्वपूर्ण अवयव अगर कोई है तो वो है कर्ण, कर्णेन्द्रिय। कर्णेन्द्रिय की वजह से सब है। जब बच्चा कंसीव होता है माता की उदर में, तो सबसे पहले कर्णेन्द्रिय का विकास होता है, ऐसा कहा जाता है। और कर्णेन्द्रिय के माध्यम से वो अपने माता के अंदर से ध्वनि को सुनता रहता है, अलग अलग प्रकार के ध्वनियों को सुनता रहता है, और उससे उसका विकास होता है, ऐसा साइंटिफिक जो तथ्य है, साइंटिफिक जो रिसर्च है वो कहता है। तो इसके संदर्भ में मतलब भी मैं थोड़ी बात और करूंगा। कर्णेन्द्रिय जो है, कर्णेन्द्रिय का जो काम है वो क्या है, सुनना है। कर्णेन्द्रिय कैसा है, ये पीना है, पीना के ऊपर सब आवाज आते हैं। पीना की रचना भी आप देखिए कितनी सुंदर महत्वपूर्ण रचना है, कि अलग अलग प्लेन से कैसे भी साउंड आए वो कैच होता है, उसके बाद में वो साउंड अंदर जाता है, अंदर जाने के पश्चात वो ईयर ड्रम पर आता है, ईयर ड्रम के बाद में जो तीन जो बोन्स है उसके जरिए इनर ईयर में जाता है, जहाँ कॉकलिया है, कॉकलिया के अंतर्गत वो ऐसा कॉकलिया है, कॉकलिया में अलग अलग प्रकार की सिलीज है, सिलीज मतलब कि ज्ञान तंतु हम कहेंगे, वो हर ज्ञान तंतु अलग अलग फ्रिक्वेंसी को ट्यून हो जाते, और अलग अलग ट्यून हुए ज्ञान तंतु में से सेपरेट सिग्नल हमारी जो ऑडिटरी नर्व है उसमें से ब्रेन में जाता है, और ब्रेन को मिले हुए, एक साथ में मिले हुए ये सभी जो साउंड है, मतलब कि जो सिग्नल्स है, उसको कॉम्प्रिहेंड करके ब्रेन को पता चलता है कि ये किसकी आवाज है, या तो ये क्या कहना चाहता है। ब्रेन में भी कैसा है कि सिंगल टोन प्रोसेसिंग, मतलब कोई भी आवाज हमारे कान पर आती है तो वो आवाज का एक इमोशनल कंटेंट है वो ब्रेन को मालूम पड़ता है, दैट इज वन प्रॉपर्टी।
मतलब हमारी ब्रेन को जैसे भी इनपुट्स हमने दिए हुए उसके आधार पर ब्रेन को कोई भी आवाज कान पर आने से उसका एक मतलब पता चलता है या तो उसका एक इमोशन उसको पता चलता है। और दूसरा जो है उसको कहते हैं सिक्वेंशियल टोनल प्रोसेसिंग। इसका मतलब ऐसा है कि एक के बाद एक आए हुए अलग अलग साउंड्स का एक कॉम्प्रिहेंसिव मीनिंग निकालना, उसको कहते हैं सिक्वेंशियल टोनल प्रोसेसिंग। ये एक दूसरी कान की प्रॉपर्टी, आई मीन हमारे ब्रेन की प्रॉपर्टी है। तो ये दोनों प्रॉपर्टीज को मिलाकर कई सारी बातें बनती है। तो कर्णेंद्रिय जो है, कर्णेंद्रिय का दूसरा एक महत्वपूर्ण जो फंक्शन है वो आपको सुनने पर आश्चर्य लगा कि कान का जो प्रभुत्व है, कान का कंट्रोल, वो हमारी आईज पर भी है, हमारे देखने पर भी है। मतलब हमारे देखने में उसका उसका जो आधार है तो उसके ऊपर कंट्रोल जो है वो कान का है। मतलब फिर हमारी जो भी मूवमेंट्स चलती है, हमारा जेस्चर, हमारा पोस्चर, हमारी मूवमेंट्स, हमारी मूवमेंट्स की फ्लुएंसी, हमारे बोलने की फ्लुएंसी, हमारा जो मसल का जो टोन डेवलपमेंट है, वो सभी के ऊपर हमारा कान का नियंत्रण है, कान का प्रभुत्व है। ये ऐसा साइंस कहता है, जिसको हम साइकोएकोस्टिक्स, ऐसा एक शब्द प्रयोग है साइकोएकोस्टिक्स, उसके अंतर्गत ये सही कई सारी बातें आती है। तो ये कान का प्रभुत्व है। तो कान के जरिए हम कई सारे आयाम हमको कंट्रोल करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं एक बात बताऊं कि अगर किसी का कर्णेंद्रिय ठीक नहीं है, कई बार हम देखते हैं कि छोटे जो एक बच्चे होते स्कूल गोई तो बड़े तूफानी होते, कुछ बच्चे ऐसे होते कि बिल्कुल तूफानी होते। वो शायद जो भी क्लासरूम में टीचर पढ़ा रही है तो पढ़ा रहा है, उसके साथ में वो जुड़ ही नहीं सकते। तो कहीं थोड़ा सा जुड़ने के बाद में एकदम अचानक से उसका ध्यान कहीं और चला जाता है, या तो फिर वो डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो इसके पीछे, या तो फिर उसके बाद में क्या होता है कि उसके मार्क्स नहीं आते, तो हम ऐसा कहते हैं कि बच्चा तो बड़ा बुद्धि उसकी अच्छी नहीं है। परंतु उसकी बुद्धि अच्छी न होने से बदले एक्चुअली उसका कर्णेंद्रिय में प्रॉब्लम रहती है, ऐसा होता है। मतलब होता क्या है, सिंपल वस्तु में बताऊं, आपका अनुभव होगा वो कि जो भी आवाज हम गाते हैं या तो बोलते हैं उसका अगर हम रिकॉर्डिंग करेंगे और रिकॉर्डिंग अपना ही रिकॉर्डिंग हम सुनेंगे, तो हमें कभी भी ऐसा महसूस नहीं होता है कि ये रिकॉर्डिंग में मेरी आवाज है। मतलब इन द सेंस कुछ अलग, थोड़ा तो अलग सुनाई देता है। मतलब अपनी आवाज हम रिकॉर्ड करते जब सुनते हैं तो अलग सुनाई देती है थोड़ी सी। अब ये अलग क्यों सुनाई देती है, तो उसके महत्वपूर्ण कारण में, उसका जो कारण ऐसा है कि दो प्रकार का कंडक्शन चलता है। एक है एरियल कंडक्शन, मतलब यहां से जो भी आवाज निकली वो आवाज हवा के माध्यम से मेरे कान में जा रही है, ये एरियल कंडक्शन है। दूसरा कहते हैं बोन कंडक्शन, मतलब जो भी आवाज हम निर्माण करते हैं अपने शरीर में से, तो उसमें से ध्वनि लहरी पैदा होके वो बोन कंडक्शन थ्रू भी एक सिग्नल कान के ऊपर जाता है। और जो भी हम सुनते हैं अपनी आवाज, वो बोन कंडक्शन प्लस एयर कंडक्शन, ऐसा कुल मिलाकर सुनते हैं। अभी जब हम रिकॉर्डिंग करते हैं तब क्या होता है, तब सिर्फ एरियल कंडक्शन है वही रिकॉर्ड होता है, बोन कंडक्शन तो उसमें रिकॉर्ड नहीं होता है। तो ऐसा होने की वजह से वो जो आवाज आती है उसकी क्वालिटी, या तो फिर उसका एक टिम्बर हम कहेंगे, वो थोड़ी सी अलग ही हमें महसूस होती है। ऐसा कभी नहीं होता है कि एग्जैक्ट डिट्टो वैसी हमें सुनाई दे जैसी हम अपनी आप गाते समय सुनते हैं। तो अभी ये एक मुद्दा हुआ, अभी हम वो वाली बात पर आते हैं कि वो बच्चा तूफानी कैसे होता है। तो होता क्या है कि जब किसी का बोन कंडक्शन बहुत ज्यादा होता है, ज्यादा मात्रा में हो रहा है, तो वो सामने से आने वाला टीचर का जो आवाज है वो आवाज उसको सुनाई देते समय उसके बोन कंडक्शन थ्रू भी उसको वो बहुत ही डिस्टर्बिंग सुनाई देता है। और ऐसा सुनाई देने से वो उसका जो अर्थ है वो ठीक तरह से ग्रहण नहीं कर पाता है, और फिर वो डिस्कनेक्ट जाता है, या तो वायलेंट बन जाता है या तो फिर डिस्कनेक्ट हो जाता है कि मुझे सुनना ही नहीं है, मैं अपना बारी के बाहर देखूंगा क्या चल रहा है। ये बात है। फिर दूसरी बात ऐसी है कि
ये ठीक है, मैं अभी स्किप हो गया, आगे चलता हूँ। तो कर्णेन्द्रिय जो है, तो कर्णेन्द्रिय का जो रोल है वो अत्यंत महत्वपूर्ण रोल है। तो इसकी वजह से मतलब अच्छी तरह से सुनाई देना ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है। जितना अच्छा हम सुनेंगे उतना अच्छा उसे समझ पाएंगे, परसेप्शन उससे निर्माण होगा कि कितनी अच्छी तरह से हम वो साउंड को ग्रहण कर रहे हैं। ठीक है, ये सब बातें मैं मतलब कि ऐसा शायद हो सकता है कि ये सब इसका संबंध क्या है हमारे विषय के साथ में, पर इसका बहुत ही गहरा संबंध है हर चीज़ के साथ में, और इसी के लिए मैं इसको सब मैं कह रहा हूँ। तो इस विषय के बारे में एक मैं नाम लेना चाहता हूँ, डॉक्टर अल्फ्रेड टोमैटिस। ये बहुत ही बड़ा नाम है, मतलब अभी तो वो खैर जीवित नहीं है। अल्फ्रेड टोमैटिस ये एक फ्रेंच डॉक्टर ईएनटी स्पेशलिस्ट थे। उनके फादर ऑर्केस्ट्रा में गाने वाले म्यूजिशियन थे, और ये जब ईएनटी स्पेशलिस्ट हुए तो उनके फादर ने उनको कहा कि तू ईएनटी स्पेशलिस्ट हो गया है तो हमें गाते समय कुछ प्रॉब्लम्स होते उसके ऊपर कुछ रिसर्च करके हमें कोई दवाई अगर तू ला देता है तो बड़ा अच्छा रहेगा। तो उसने उसके ऊपर काफ़ी रिसर्च करने के बाद में वो रिसर्च उसने 1959 में पब्लिश किया, और उसके अंदर कुछ बातें उसने जो पाई उसमें से एक बात ऐसी थी कि जो भी हम सुनते हैं वही हम रेप्लिकेट कर सकते हैं, जो हमें सुनाई नहीं देता है वो हम रेप्लिकेट नहीं कर सकते। वैसे तो सिंपल है, इसमें तो ना समझने वाली कोई बात नहीं, इसमें क्या कहा, परंतु वैसा नहीं है। अभी हम कई सारे गायक कलाकारों को मतलब कि देख सकते हैं कि कई बार अप्रोक्सीमेशन होता है, मतलब गाने की जो इंट्रिकसीज है वो उसकी या तो गहराई है उस गहराई तक वो जा नहीं पाते, और ऊपर ऊपर से मतलब कि एक आउटलाइन ड्रॉ कर सकते हैं, आउटलाइन बड़े अच्छे से ड्रॉ कर देंगे, पर तो गहराई में जाने का जब आता है वो लय के बारीक खेल, लय का बारीक कहाँ कौन सा शब्द का उच्चारण कैसा हुआ है वगैरह वगैरह, ऐसी बारीकियाँ जब आती है या तो कहाँ से वो चीज़ उठती है 1/4 मात्रा या तो 1/8 मात्रा ऐसा जब आता है तो उसको वो समझ नहीं पाते। वो क्योंकि क्या है, क्योंकि जो उनका परसेप्शन है, कान से सुनने की जो उनकी जो परसेप्शन है वो ठीक तरह से डेवलप्ड नहीं है। और इसके लिए क्या होता है कि वो ठीक से सुनने में ही गड़बड़ी करते, मतलब सुन ही नहीं पाते ठीक तरह से, और सुन नहीं पाने की वजह से वो गा नहीं पाते। मतलब जो भी हम सुन सकते हैं वही हम कर सकते हैं, ये उसका प्रिंसिपल था। और जैसे जैसे हमारा कर्णेन्द्रिय तैयार होते जाता है वैसे हमें उन बारीकियों को सुनने की आदत पड़ने लगती है, तो हम बारीकियों को सुन सकते हैं और फिर प्रोबेबली ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये उसकी कॉपी कर सकता है। क्योंकि क्या, ये इंस्ट्रूमेंट सुन नहीं सकता है और ये इंस्ट्रूमेंट ये गा नहीं सकता है, तो यहाँ से सुनना है यहाँ से गाना है, और ये दोनों का मिलाकर यहाँ पर जो भी बात बनती है उसके आधार पर अगला सिग्नल मिलता है, ऐसी वो प्रक्रिया चलती रहती है। तो अच्छे से सुनाई देना तभी अच्छे से गाना ये हो सकता है। इसके लिए हमारे पूर्वजों ने काफ़ी अच्छे से कहा कि भाई सुनकार बनो, अच्छे सुनकार बनो, सुनना सीखो, काफ़ी सारा सुनो। सुनने के उसके कारण क्या है, उसका कारण यही है कि कर्णेन्द्रिय को अच्छे से तैयार करो। कर्णेन्द्रिय अगर ठीक से तैयार होगा तो तुम अच्छा गाना गा सकते हो। सो गाने का रियाज के साथ में जितना रियाज तुम गाने का करते हो उससे कई ज़्यादा रियाज सुनने का करो, ऐसा उनका कहना था, उसका तात्पर्य ये है। तो टोमेटिस ने ये बात मतलब एज अ साइंस, ये भी एक हमारी मतलब कि मैं कहूँगा एक समझने की बात है, दुर्दैव ऐसा नहीं बोलूँगा मैं, क्योंकि मैं कोई नेगेटिव बोलना नहीं चाहता हूँ। तो एक समझने की बात है कि हमारे यहाँ यह ऐसा रिसर्च ओरिएंटेड जो अप्रोच है वो थोड़ा सा और ज़्यादा होने की ज़रूरत है, और मतलब कि रिसर्च का भी मतलब जो एक जिसको कहेंगे ओरिजिनल रिसर्च उसकी ओर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। हाँ, मतलब कि यहाँ से बातें ली वहाँ से बातें ली और फिर यहाँ से तोड़ मरोड़ कर ऊपर नीचे करके बातें रख दी, ये रिसर्च अलग है, बट एक तात्विक रिसर्च और उसकी और एक हमारे विद्यार्थियों को एक इंक्लिनेशन होना और एक साइंटिफिक अप्रोच, साइंटिफिक लैंग्वेज,
या तो फिर आज के जमाने की लैंग्वेज, इसको लेकर के ये बात होना, ये हम थोड़ा सा और इसको बूस्ट करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। तो टोमेटिस ने जो भी कहा वो बातें हमारे यहाँ तो पहले से मौजूद है, ऐसा नहीं है, पहले से ही बातें हमारी पूर्वजों को, हमारे लोगों को मालूम है, परंतु हमारा कहने का ढंग या तो फिर उसकी ओर ध्यान देने का ढंग या तो फिर हमारी एक पाश्चात्य मानसिकता, ये सब कई सारी कारणों की वजह से हम उसको ठीक से परस्यू नहीं कर पाते या तो समझ नहीं पाते, तो या तो फिर उसकी जो कोड लैंग्वेज है जो हमारे पूर्वजों ने लिखी है उसको डिकोड नहीं कर पाते, तो वो अलग विषय। तो ये हमें करना चाहिए, ऐसा मेरा विद्यार्थी वर्गों को एक थोड़ा सा मेरी अपील है कि ऐसा करना चाहिए। एनीवे, तो ये अल्फ्रेड टोमेटिस ने ये बात कही और उसने दूसरी बात ये कही कि गर्भ के अंदर शिशु आवाज को सुनते सुनते ही बड़ा होता है। अभी आप बताइए मुझे कि अभिमन्यु की कथा किसको मालूम नहीं है? अभिमन्यु की कथा तो इतने मतलब कि महाभारत काल से सबको मालूम है कि अभिमन्यु ने अपने माता की उदर में चक्रव्यूह के बारे में जाना, और परंतु उतने में माता को नींद लग गई तो पूरा जान नहीं पाया और उसके बाद में क्या हुआ आपको सबको मालूम है, पर उसको वो ज्ञान गर्भ में हुआ था कि चक्रव्यूह कैसा है। तो ये कथा है, मतलब कि अभी ये कथा जो भी है उस समय से चलती आई है, तो हमें तो ये मालूम है कि गर्भ के अंदर शिशु का जो विकास है वो बड़े ही अच्छे से होता है, उसका कर्णेन्द्रिय जागृत होता है, और इसके लिए मतलब कि गर्भस्थ शिशु के लिए जो गर्भाधान होने के पश्चात में कई सारे म्यूजिक या तो कई सारी बातें बताई गई, क्या सुनना चाहिए क्या नहीं सुनना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए कहीं कहाँ नहीं जाना चाहिए, हर ट्राइमेस्टर में क्या सुनना चाहिए, तीन तीन महीने के अगर तीन अगर उसको ट्राइमेस्टर कहेंगे तो हर ट्राइमेस्टर में क्या जानना चाहिए, अपने ही गर्भ के साथ में माता का संबंध इमोशनल और कम्युनिकेटिव जो रिलेशन है वो प्रस्थापित कैसे करना है, इन सब बातों के बारे में काफ़ी सारा लिखा गया है, काफ़ी सारा बोला गया, वो होते कैसे, तो माता अगर कुछ बोलती है या तो कोई श्लोक बोलती है तो कुछ भी करती है तो उसकी जो इमोशनल जो एनर्जी है, इमोशनल एनर्जी मतलब क्या कि जो भी हम बोलते हैं उसके पीछे का जो इंटेंट है वो इंटेंट इज इमोशनल एनर्जी, जो भी मतलब कि कोई वाक्य है तो कोई शब्द हम बोलते हैं उसके पीछे हमारी एक एनर्जी रहती है, वो एनर्जी क्या है, वो एनर्जी इज इमोटिव कंटेंट, उसकी वो इंटेंशन है कि मैं ये शब्द मैं इस इंटेंशन से बोल रहा हूँ, वो इंटेंशन जो है वो इंटेंशन की एनर्जी है वो उस गर्भ तक कर्णेन्द्र के द्वारा पहुँचती है और उससे उसके ऊपर संस्कार होते हैं, ये हमारी बहुत पुरानी परंपरा है। तो मतलब कि ये चीज़ें हमें मालूम नहीं है ऐसा तो नहीं है, परंतु जब अल्फ्रेड टोमेटिस जैसा एक विद्वान आदमी इसको लिखता है एक साइंटिफिक लैंग्वेज में, तब वो अलग से हमें एक मतलब आज के जगत को वो अलग से समझ में आती है और आज का जगत उससे अच्छे से जुड़ सकता है। तो ये एक थोड़ी बात मुझे ऐसा लगता है कि आज के जो हमारे युवान रिसर्चर है, युवान जो कलाकार मित्र है या तो फिर युवान जो भी होंगे किसी भी फील्ड के होंगे, अगर मैं म्यूजिक के बारे में बात मतलब म्यूजिक का विद्यार्थी हूँ इसके लिए मैं म्यूजिक बोलता हूँ, बट उसको उसके साथ में ये अप्रोच रखना चाहिए। ओके, तो ये अल्फ्रेड टोमेटिस ने दूसरी तीसरी एक बात उसने ये कही कि हमारा जो ब्रेन है मस्तिष्क है, ये मस्तिष्क को चलायमान रखने के लिए मतलब कि उसको एक्टिवेटेड रखने के लिए उसको स्टिम्युलेशन चाहिए, दिन भर में सर्टन अमाउंट ऑफ स्टिम्युलेशन इज रिक्वायर्ड बाय ब्रेन टू कीप इट इन एक्शन टू बी इट इन एक्शन, और इस सारे स्टिम्युलेशन का 40% स्टिम्युलेशन ये अपने कर्णेन्द्रिय से जाता है, ये टोमेटिस ने कहा, मतलब 40% ऑफ स्टिम्युलेशन इज बाय दिस ईयर, सो ईयर नेवर स्टॉप्स लिसनिंग, दे कीप ऑन लिसनिंग बिकॉज सिग्नल गोज हियर, यहाँ पर एक जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है इलेक्ट्रिकल इम्पल्स है वो पैदा होते रहनी चाहिए, इसके लिए वो कर्णेन्द्रिय का महत्वपूर्ण जो काम है वो ये है, और इसके लिए उसने तो यहाँ तक कहा है कि ये दो बड़े डायनामोज है, मतलब ये ब्रेन के दो डायनामोज है जो ब्रेन के अंदर एनर्जी या तो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स निर्माण करते रहते, ये उसका कहने का मतलब कि उसके शब्द है। तो इसके लिए उसको आइंस्टाइन ऑफ द ईयर, मतलब ईयर मतलब कान, आइंस्टाइन ऑफ द ईयर ऐसी पदवी उसको
दी गई और ही गॉट इट आइंस्टाइन ऑफ द ईयर. सो उसका कहना ऐसा है कि कर्णेंद्रिय का विकास ठीक तरह से होना जरूरी है. कर्णेंद्रिय का विकास ठीक करने के लिए उसने, अभी यहाँ पर हमारी बात आई, उसने जो भी इस्तेमाल किया, मतलब उसने एक इलेक्ट्रॉनिक ईयर नाम का एक इंस्ट्रूमेंट भी डेवलप किया और वो इंस्ट्रूमेंट का उपयोग करके वो उस इंस्ट्रूमेंट का उपयोग करके चलने वाले करीब करीब 225 क्लिनिक्स पूरे विश्व में फैले हुए. अभी अल्फ्रेड कॉमेटिस तो है नहीं, परंतु उसके क्लिनिक फैले हुए और उसके अंदर वो इलेक्ट्रॉनिक ईयर नाम का जो इंस्ट्रूमेंट उसने डेवलप किया है उसके माध्यम से वो प्रयोग होता है. वो प्रयोग कैसे होता है, तो अलग अलग म्यूजिक का उपयोग करके, अलग अलग साउंड्स का उपयोग करके, अलग अलग साउंड्स को परिवर्तित करते, या तो फिर उसके अंदर कुछ अलग फ्रिक्वेंसियां मिलाकर ऐसे साउंड का उपयोग करके वो उसने एक टर्म यूज किए सोनिक रीबर्थ, ऐसा वो करता है. मतलब ऐसा मान लो कि कोई बच्चा बड़ा ही बुद्धिमंद है, अभी उसके माता पिता ने उसको इस क्लिनिक में उसके सामने लाया बेटर से कि भाई ये बुद्धिमंद है क्या किया जाए. तो अल्फ्रेड टोमेटिस के पास में उसका रास्ता ये है था, मतलब कि उस बच्चे को वो अपने पीछे पीछे ले जाकर उसको अपनी माता के गर्भ तक वो हिप्नोथाइज करके ले जाता है और वहाँ पर उसको उसकी जो माता है या तो फिर उसको जो करीबी जो लोग हैं उसकी आवाज़ का इस्तेमाल करके उसके अंदर कुछ फ्रिक्वेंसियाँ डाल के उस आवाज़ को थोड़ा मॉडिफाई करके और उस मॉडिफाइड आवाज़ में कुछ विशिष्ट प्रकार के संदेश या विशिष्ट प्रकार के मतलब कि जो कहेंगे सिग्नल्स उसको देकर वो फिर से उसको धीरे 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 उसके प्रेजेंट एज में उसको लाकर उसका रीबर्थ करवाते हैं, जिसको उन्होंने सोनिक रीबर्थ ऐसा नाम दिया है. तो इसके पश्चात में इतने आश्चर्यकारक परिणाम मिले कि जो बच्चा बुद्धिमंद है वो अचानक से इतना शार्प हो गया कि मतलब कह नहीं सकते कि ये, मान नहीं सकते कि ये पहले इतना बुद्धिमंद था. तो तात्पर्य क्या है कि आवाज वो बच्चा सुन नहीं पाता था अच्छी तरह से, अभी वो अच्छी तरह से सुन पा रहा है, उसको वो आवाज के जरिए जो सिग्नल दिए गए वो अच्छे से उसने ले लिए और उसका एक पूरा परिवर्तन हो गया. तो ये इलेक्ट्रॉनिक ईयर वाली बात उसने मतलब की है कि उसके अंदर जैसा कि मैंने बताया कि जो इमोशनल जुड़ाव जिसके साथ में, जिस आवाज के साथ में उसका है, उसको लेकर वो चीज वो करता है. अगर ऐसा कुछ नहीं है तो उस खुद बच्ची की आवाज को लेंगे और उसके ऊपर परिवर्तन करके वो ये बात करेंगे. सो कर्णेंद्रिय का विकास इलेक्ट्रॉनिक ईयर, एक स्टोरी उसमें छोटी सी बताने जैसी है कि अल्फ्रेड टोमेटिस किसी एक चर्च के कुछ जो चैंट्स करने वाले होते हैं, ग्रेगोरियन चैंट जिसको कहते हैं, वो ग्रेगोरियन चैंट्स करने वाले जो मॉन्क्स होते हैं, वो मॉन्क्स का काम ऐसा होता है वो कभी बाहर पब्लिक में नहीं आते, वो अंदर बैठे हुए चैंट्स ही करते, वो पब्लिक में नहीं जाते. तो एक चर्च के कुछ एक बिशप को मतलब ऐसा सोचा कि ये पूरे दिन भर ऐसे चैंट्स ही करते रहते, कोई काम दूसरा तो करते नहीं, ऐसा नहीं, इनको ऐसा कहा जाए कि भाई तुम चैंट थोड़ा कम करो और थोड़ा दूसरे कुछ काम भी करो. तो ऐसा उसने फरमान जारी किया और ये लोगों ने मान लिया फरमान. सो उनका ग्रेगोरियन चैंट सुनने उन्होंने रोज करने का बंद कर दिया जो चैंटिंग, और फिर दूसरी काम करने लगे. तो पाया ऐसे गया 6-7 महीने के बाद में उनको विशिष्ट प्रकार की मानसिक बीमारी का शिकार वो बनने लगे, वो मॉन्क्स. तो ऐसा क्यों वो तो पता नहीं चला. फिर ये चीज अल्फ्रेड टोमेटिस के पास में आई कि अभी ऐसा हो रहा है, क्या है आप बताइए. तो उसने स्टडी किया कि भाई पहले क्या करते थे, ये क्या करते थे. उसने देखा कि पहले ये चैंट करते थे और ये चैंट नहीं कर रहे. तुरंत ही उसने पहली बात ये की कि भाई तुम पहले चैंटिंग चालू करवा दो. सिर्फ उनका जो बंद किया हुआ चैंटिंग आवर्स है उसको बढ़ा दो और उनको चैंटिंग करने दो. और चैंटिंग करने के बाद में कुछ ही दिनों में
वो वापिस अपनी पूर्ववत स्थिति में आने लगे। तो तात्पर्य का है कि जो भी हम मतलब वॉइस निर्माण करते हैं, अपना जो चैंटिंग है या तो फिर जो भी कुछ आवाज करते हैं, तो गाते हैं या तो रियाज करते हैं, जो भी कुछ करते हैं, वो आवाज से संबंधित जो बात है वो अत्यंत महत्वपूर्ण है। वो अभी आवाज की बात है, बाद में मैं दूसरी बातें भी करने वाला हूँ। ओके, तो ये साउंड की बात हमने काफी सारी की। साउंड के बाद में आते हैं म्यूजिक पर। थोड़ा सा फर्क है साउंड एंड म्यूजिक में। साउंड यानी आवाज, साउंड बोलो या तो फिर उसको परिष्कृत साउंड के होने के बाद में उसको नाद बोलो, नाद मतलब परिष्कृत साउंड, नाद बोलो। उसके बाद में स्वर बोलो। स्वर मतलब क्या? स्वर मतलब अभी उसमें मतलब अपेक्षाएं जागृत हुई कि अभी इसके बाद में म्यूजिक होगा। मतलब स्वर का काम ही है कि म्यूजिक की अपेक्षा जगाना, दैट इज स्वर। ये आपको सबको मालूम है, तो वो भी बोलो, कुछ भी बोलो, परंतु म्यूजिक यानी क्या? तो म्यूजिक यानी ऐसा कहेंगे कि ऑर्गेनाइज साउंड। देखिए मैं एक दूसरा उदाहरण आपको देना चाहता हूं कि देर आर सम लाइन्स, लेट अस से देर आर सम लाइन्स, हमने कागज पर कुछ ऐसी लाइन्स ड्रॉ कर दी। उसके बाद में लेट अस से उस उन लाइन्स को विशिष्ट प्रकार से अगर हमने कंबाइन किया, तब हम जाके क्या बोलेंगे कि भाई ये ट्रायंगल है, ये रेक्टेंगल है, ये स्क्वायर है। मतलब लाइन्स का जब एक विशिष्ट कंपोजिशन बना, तब वो बंदिश तैयार हो गई। मतलब वो एक बात बनी कि भाई इसको ट्रायंगल कहेंगे अभी, ठीक है। तो ऑर्गेनाइज हुई लाइन, तो अब वो लाइन नहीं रही, अब वो एक कुछ आकृति बन गई। तो ऑर्गेनाइज साउंड इज अ म्यूजिक। या तो फिर मैं इससे आगे जाकर यह कहूंगा कि साउंड को ऑर्गेनाइज करने के पश्चात उसमें से जो जो कंटेंट डिलीवर होता है हमारे माइंड को, या तो कर्णेंद्रिय के द्वारे हमारे मस्तिष्क को जो कंटेंट डिलीवर होता है, या तो जो प्रतीत होता है हमारे दिमाग को, उसको हम संगीत ऐसा कहेंगे। मतलब उसी की लाइन पर अगर मैं संगीत के बारे में बात करूं, तो सारे गम पधनिसा, या तो फिर पांच चार कोमल एक तीव्र और बाकी शुद्ध, ऐसा कुल मिलाकर 12 स्वरों को अगर हम गा देंगे तो हम म्यूजिक होगा क्या? तो म्यूजिक नहीं होगा। ये 12 स्वरों में से उसको हमें स्वरों को चुन के उसको ठीक तरह से ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, उसके बाद में उसमें म्यूजिक वाली बात आएगी, या तो फिर कुछ कंटेंट आएगा, या तो फिर कुछ बंदिश आएगी। लेट अस से सिंपल बंदिश, एक बंदिश ऐसा उसमें से निर्माण होगा, जो फ्रेम जो बनेगी, जो कुछ कहने के लिए काबिल बनेगी। सो ऑर्गेनाइज साउंड इज अ म्यूजिक। अभी म्यूजिक जो है, जैसा मैंने हमने देखा है अभी, इट्स एन इंट्रिंसिक पार्ट ऑफ एवरी कल्चर, दैट ऑल ऑफ अस नो, कि जगत के किसी भी कल्चर में संगीत एक उसका एक अविभाज्य अंग है, और उसके अंदर काफी सारा एंटरटेनमेंट पोटेंशियल है। मतलब मन को रिझाने की शक्ति संगीत में है, ये तो कोई डिनाई नहीं कर सकता, तो है, उसी के लिए वो बना है। हर किसी कल्चर में संगीत है, हर किसी कल्चर को अपना संगीत है, और हर किसी कल्चर का जो अपना संगीत है वो, मैं आपको पक्के से बोलता हूं, वो उस संस्कृति की उसमें एक प्रतिबिंब, या तो उस संस्कृति का प्रतिबिंब, उनकी उस हर संस्कृति का विचार, उस संस्कृति का आचार, उसका गोल, या तो उसकी संस्कृति, उस सब का प्रतिबिंब उसकी संगीत में होता है। ये तय बात है। इसके लिए मतलब कि ये मैं इसके लिए भार देकर कहना चाहता हूं कि मतलब ये बनता है कि हमारा जो शास्त्रीय संगीत है, या तो शास्त्रोक्त संगीत है, शास्त्रीय संगीत ये एक अलग शब्द प्रयोग है, शास्त्रोक्त संगीत की जिसका शास्त्र उक्त है, यानी कहा गया है, दैट इज शास्त्रोक्त संगीत। तो ये जो हमारा शास्त्रीय संगीत है, शास्त्रोक्त संगीत है, उसको एक जो परंपरा है, ये परंपरा से कहां से लेकर, वेदों से लेकर, या तो उससे भी पहले से लेकर आज तक जो उसकी परंपरा है, वो कैसे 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 परिवर्तन होते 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 हुए आज तक हमारे पास में जो आया है,
हर सेंचुरी में उसमें कैसे परिवर्तन होते गए, कैसी नई बातें ऐड हुई, कैसा उसमें और कुछ प्रवाह जुड़ते गए वगैरह करते करते आज की तारीख में जो भी हमारे पास में संगीत का जो भी स्ट्रक्चर या तो फ्लो अवेलेबल है, तो उस फ्लो में हमारी विचार का, हमारी भारतीय विचार परंपरा का पूरा पूरा प्रतिबिंब बिंबित है और इसके लिए उसका अनन्य साधारण महत्व है। क्योंकि जब हम किसी दूसरे का संगीत अपनाते हैं तब ये मान लो कि उसके साथ में दूसरी संस्कृति का भी बीज अपने मन में कहीं ना कहीं आप डालने का प्रयास करते हो। मतलब सब संगीत को सुनना चाहिए, सब संगीत को अप्रिशिएट करना चाहिए, परंतु उसका बीज अपने में डालना नहीं चाहिए। अपने में तो अपना जो अपनी यहाँ की जो उपज है या तो अपनी यहाँ की जो पैदाइश है, वो जो संगीत है, जो हमारी संस्कृति है, उसको लेकर उसको छोड़ना नहीं चाहिए। मैं ऐसा नहीं बोलता हूँ कि उसका एक्सपेंशन नहीं करना चाहिए, यस करना चाहिए, पर उसके साथ में जो भी बातें जा सकती हो उसको लेकर चलना चाहिए, क्योंकि वो हमारा संगीत है, उसको छोड़ना नहीं चाहिए। ये हमारी विचार परंपरा का जो द्योतक है, विचार परंपरा का आउटकम है, उसको छोड़ना नहीं चाहिए। एनीवे, तो ये हुई एंटरटेनमेंट की बात। मतलब हर किसी संगीत में एंटरटेनमेंट एलिमेंट तो है ही, परंतु अपार्ट फ्रॉम दैट हर संगीत में उसका एक थेरापेटिक एलिमेंट भी है। मतलब संगीत ये उसमें एंटरटेनमेंट के अलावा उसको एक थेरापेटिक वैल्यू भी है। मतलब उसमें एक जिसको कहेंगे कि हीलिंग पोटेंशियल है। और ये जो एस्पेक्ट है हर संगीत का, इसके बारे में हम बातचीत करने के लिए आज एकत्रित हुए हैं। तो एंटरटेनमेंट, म्यूजिक फॉर एंटरटेनमेंट एंड म्यूजिक फॉर थेरेपी, दोनों में थोड़ा सा अंतर है या तो हो सकता है। मतलब जो एंटरटेनमेंट म्यूजिक है उसका महत्वपूर्ण उद्देश्य है कि भाई मन का रंजन करना, मन को बहलाना, मन को एक विशिष्ट दिशा में, आनंददायक ऐसी दिशा में ले जाना। और थेरापेटिक म्यूजिक का उद्देश्य है कि वो उसका जो थेरापेटिक वैल्यू है उससे उसके मन में परिवर्तन लाना। मतलब ये कतई नहीं कि किसी थेरापेटिक म्यूजिक का उद्देश्य ये हो कि भाई किसी थेरेपिस्ट का ये उद्देश्य नहीं है या तो म्यूजिक थेरेपी का ये उद्देश्य नहीं है कि किसी को भाई क्या हुआ है, भाई ताव आ रहा है या तो ये हुआ है, चलो ये राग, चलो ये राग। मतलब किसी राग को लेकर उसको प्रिस्क्रिप्शन देना, ये म्यूजिक थेरेपी का उद्देश्य नहीं है। या तो किसी पेशेंट को म्यूजिक सिखाना, ये भी म्यूजिक थेरेपी का उद्देश्य नहीं है। म्यूजिक थेरेपी का उद्देश्य ये है कि म्यूजिक का जो एक अपना परिणाम है, उस परिणाम को लेकर उसका उपयोग करके उसका जो एक एलिमेंट है या तो फिर उसके अंदर जो भी प्रॉब्लम हुआ है उस प्रॉब्लम को एड्रेस करना, और ये करते करते जो भी करना पड़ेगा वो करेगा। मतलब इसके लिए हर किसी का प्रॉब्लम अलग है, तो हर किसी के लिए म्यूजिक थेरेपी का जो जरिया है या तो फिर डायरेक्शन है वो भी अलग है। मतलब इट इज हाईली इंडिविजुअलिस्टिक इन नेचर, व्यक्तिगत है, क्योंकि हर किसी का नेचर अलग है, उसकी सोच अलग है, उसका व्यक्तिमत्व अलग है, तो उसका परसेप्शन अलग है, तो इसका प्रॉब्लम भी अलग है। मतलब जिस प्रॉब्लम को मुझे प्रॉब्लम ऐसा मैं महसूस करता हूँ, वो प्रॉब्लम राजेश जी के बारे में बात करूँ तो मैं प्रॉब्लम उसके लिए महसूस ही नहीं करेंगे, ऐसा हो सकता है। तो उनका प्रॉब्लम अलग है, मेरा प्रॉब्लम अलग है। तो मुझे अगर म्यूजिक थेरेपी का अगर किसी से लेनी है तो मेरे प्रॉब्लम को लेकर वो म्यूजिक थेरेपी प्लान करनी पड़ेगी। सो इंडिविजुअलिस्टिक है, जनरल नहीं बोल सकते कि हाँ ये हुआ है चलो ये राग सुनो, ऐसा नहीं हो सकता है। तो ये एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है। सो यहाँ पर एक मस्त पॉइंट सबके लिए कहना चाहूँगा कि म्यूजिक का अपनी लाइफ के ऊपर जो इतना गहरा परिणाम है, इतना गहरा मतलब कि उसका इन्फ्लुएंस है, तो देखिए मैं एक ऐसा बोलता हूँ कि हम अपना घर प्लान करते हैं तो घर में भाई कितने कमरे होने चाहिए, कमरे की साइज़ क्या होनी चाहिए, वहाँ पर पर्दे कैसे हो, कहाँ पर कैसा फर्नीचर हो,
कौन सा कलर भीत पर लगाया जाए, कैसा उसका इंटीरियर हो, सब चीज़ों के बारे में हमारा प्लानिंग होता है। हम कपड़े कैसे पहनेंगे, कहाँ पर क्या कपड़े पहनेंगे, किसके साथ में कौन से जोड़े पहनेंगे, सबका प्लानिंग होता है। परंतु हमारा दैनंदिन रूटीन में, हमारे दैनंदिन रूटीन में सुबह से लेकर रात को सोने तक कौन सा म्यूजिक कब सुनना चाहिए उसके बारे में, या तो फिर ये म्यूजिकल डाइट के बारे में कोई प्लानिंग होता है क्या? हालांकि म्यूजिक का इतना सारा परिणाम, इतनी गहरी असर अपने मन पर, अपनी अपनी व्यक्तित्व पर होती रहती है, फिर भी इस विषय के बारे में हम उतने जागरूक नहीं होते। मतलब सुबह में उठकर कैसा संगीत हमें सुनना चाहिए, या तो फिर नाश्ता करेंगे तो क्या सुनना चाहिए, तो खाना खाएंगे तो, या तो खाना बनाएंगे तब क्या सुनेंगे, खाना खाएंगे तब क्या सुनेंगे, उसके बाद में क्या करेंगे, शाम को क्या सुनेंगे, या तो रात को सोने के पहले क्या सुनेंगे, ऐसा ये जो प्लान्ड म्यूजिकल डाइट की अगर हम चर्चा करेंगे, बात करेंगे, अगर वो प्लान्ड म्यूजिकल डाइट हमारे जिंदगी में अगर हम इनकॉर्पोरेट करेंगे, तो डेफिनेटली ये जो मोडालिटी है, म्यूजिकल मोडालिटी, उसका हमारी हेल्थ के लिए अत्यंत प्रिस्क्राइब, अत्यंत टेलर मेड ऐसा उपयोग हम कर सकते हैं। सो मेरी सबको ऐसी गुजारिश रहेगी कि हमें अपना म्यूजिकल डाइट प्लान करना चाहिए, और रोज हमें क्या सुनना चाहिए उसके बारे में हमें सतर्क होना चाहिए। हाँ, वहाँ पर एक बात ये भी कह जाता हूँ कि अगर कोई ऐसे अनप्लीजेंट साउंड हमारे कान पर आते तो यूज ईयर प्लग्स, डोंट अलाउ देम टू गो इनसाइड, बिकॉज अच्छे म्यूजिक से, अच्छे आवाज से अगर अच्छा परिणाम निर्माण होता है, तो खराब संगीत से, खराब आवाज से खराब परिणाम भी निर्माण होगा, वो होगा ही। समझो कि अभी मैं म्यूजिक फ्रैटर्निटी के साथ में बात कर रहा हूँ, तो मैं ऐसा कहूंगा कि समझो अच्छे से यमन अगर कोई गा रहे, यमन सब बड़ा बड़ा, बड़ा मस्त माहौल बन गया है, और अचानक से भूल से हारमोनियम वाले ने कोमल ऋषभ को उसकी अंगुली टच हो गई और कोमल ऋषभ बज उठा, तो क्या होगा? एक साथ में वो पूरी मेलोडी ढम मकर के नीचे आ जाएगी, पूरा दिमाग में हमारी केमिस्ट्री बदल जाएगी। अच्छा वातावरण चल रहा है, अच्छे वातावरण में सुंदर ऐसा कोई गीत अगर हम बाहर से सुनाई दे रहा है तो बड़ा अच्छे से हमें अच्छा लग रहा है, और ऐसा अचानक से एकदम कोई कैकोफोनिक ऐसी साउंड आ जाती है, तो क्या हो जाएगा? तो हमारी जो पूरी एक यहाँ पर समाधि बनी हुई है वो टूट जाएगी। तो इतना उसका इंस्टेंट परिणाम है ये मैं कहना चाहता हूँ। तो जिसका इंस्टेंट इतना परिणाम है उसके बारे में तो हमें काफी सतर्क होना चाहिए कि क्या सुने क्या न सुने। अभी इसकी आगे वाली जो पॉइंट है वो है, लेट अस नो अ साइंटिफिक कनेक्शन बिटवीन म्यूजिक एंड ह्यूमन बीइंग। देखिए, ऑल एटॉमिक मैटर्स जो है वो वाइब्रेट करती है अपनी अपनी फ्रिक्वेंसी, उसकी अपनी अपनी फ्रिक्वेंसी होती है। हर किसी एटॉमिक मैटर को अपनी फ्रिक्वेंसी होती है और हर एटॉमिक मैटर वाइब्रेट होती है। पॉइंट नंबर वन। सेकंड पॉइंट, वाइब्रेशन कॉज साउंड, मे बी ऑडिबल मे बी इनऑडिबल, उसमें से वाइब्रेशन की वजह से जो भी प्रक्रिया निर्माण होती है वो, क्योंकि वो साउंड नाम की जो प्रक्रिया निर्माण होती है, तो साउंड नाम का रिजल्ट जो आता है वो ऑडिबल भी हो सकता है और इनऑडिबल भी हो सकता है। ओके, अभी वैसी उसी प्रकार से हमारी शरीर के हर टिश्यू, हर सेल, हर मतलब मसल, हर ऑर्गन, हर किसी चीज वाइब्रेशन में है। इट इज कंटिन्यूअसली इन वाइब्रेशन, और इसके लिए हर किसी की अपनी फ्रिक्वेंसी है, और वो हर किसी की खुद की फ्रिक्वेंसी पर वो वाइब्रेट हो रहा है। और ये कुल मिलाकर जो हमारी बॉडी है वो भी एक किसी विशिष्ट फ्रिक्वेंसी पर वाइब्रेट हो रही है, जो हमारी बॉडी की एक रिजल्टेंट फ्रीक्वेंसी है। सो साउंड डेफिनेटली फ्रीक्वेंसी, साउंड इज अ फ्रीक्वेंसी, सो साउंड कैन बी मोल्डेड इन म्यूजिक, सो म्यूजिक हैज अ रिलेशन विथ ईच एंड एवरी वाइब्रेशन
हैपनिंग इन इनसाइड अवर बॉडी. मतलब वाइब्रेशन, ये अगर अगर कॉमन बात हम समझेंगे तो हर वाइब्रेशन का साथ में म्यूजिक का संबंध है. अभी मतलब कि मैं यहाँ पर एक दूसरी बात बोलूँगा कि साउंड, अगर हम किसी भी वॉइस को अगर हम उसका साउंड स्पेक्ट्रम एनालिसिस करेंगे तो हमें कई सारे पिक्स मिलेंगे. ऐसे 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 जो भी कई सारे पिक्स ऐसे रहेंगे तो वो जो वो एक उसमें से एक रिजल्टेंट आएगा, एक रिजल्टेंट ऐसा कुछ बना हुआ है. अभी वो जो रिजल्टेंट है, जैसा कि मैंने बताया कि हर किसी की टिम्बर अलग है, वैसे वो जो रिजल्टेंट है वो हर किसी का अलग है. रिजल्टेंट शेप ऑफ द वेव पैटर्न इज डिफरेंट फॉर एवरीबडी. यानी हर किसी सा गा रहा है बट वो रिजल्टेंट अलग होने की वजह से हमें वो सा का जो परिणाम है वो अलग से सुनाई देता है. ओके, दैट इज अलग थिंग. अभी वो जो रिजल्टेंट के अंदर जो अलग अलग प्रकार के पिक्स हमें दिखाई देती है, वो जो पिक्स जो है वो पिक्स यानी अलग अलग फ्रिक्वेंसी कंटेंट ऑफ अवर वॉइस. और ये जो पूरा गैमत है या तो पूरा जो एक स्पेक्ट्रम है, वॉइस स्पेक्ट्रम है, फ्रिक्वेंसी स्पेक्ट्रम, वो फ्रिक्वेंसी स्पेक्ट्रम बड़े ही मायने रखता है कि किस कौन से आवाज में कौन सी फ्रिक्वेंसी ज्यादा बूस्ट हुई हुई है, कौन सी फ्रिक्वेंसी एब्सेंट है, कौन सी फ्रिक्वेंसी मीडियम है. तो ये सब एनालिसिस से उस साउंड के अंदर ये पहचाना जा सकता है कि क्या कौन से अवयव में या तो कौन सी जगह पर प्रॉब्लम है. मतलब वॉइस को एक डायग्नोस्टिक टूल कैसे इस्तेमाल किया जाता है, वॉइस का डायग्नोस्टिक टूल के हिसाब से उसका काफ़ी सारा रिसर्च हुआ है. मतलब ये इम्पोर्टेंस कैसी मतलब है मैं आपको बताऊं, क्योंकि वॉइस में जो फ्रीक्वेंसी है वो हर फ्रीक्वेंसी अपनी बॉडी के अंदर जो भी गतिविधियां चलती है उन गतिविधियों को लेकर उसमें परिवर्तन या तो फिर कम ज़्यादा होते रहती है. एक बेसिक वेवफॉर्म होता है, उसमें जो बारीकाई कैसे परिवर्तन होता है, वो हमारा इमोशनल बीइंग कैसा है या तो हमारा फिजिकल बीइंग कैसा है. मैं आपको बताऊं कि एक शायरे एडवर्ड्स करके, उसके बारे में मैं बाद में बात कर रहा हूं, परंतु एक जाते जाते रिमार्क छोड़ता हूं कि उन्होंने ये ऐसी थेरेपी जिसको बायो एकॉस्टिक्स ऐसा कहते हैं, बायो एकॉस्टिक्स इज अ सब्जेक्ट विच लर्न्स अबाउट और आई मीन स्टडीज अबाउट हाउ द साउंड फ्रिक्वेंसी आर प्रेजेंट इन द वॉइस and how they can be used as a diagnostic tool. तो वो साउंड स्पेक्ट्रम को देख कर वो बता सकती है कि अभी तुम्हारी ये फ्रिक्वेंसी एबसेंट है तो हो सकता है कि थोड़े दिन में आपको डायबिटीज होगा, ये फ्रिक्वेंसी एबसेंट है तो हो सकता है कि थोड़े दिन में आपको कुछ लीवर का प्रॉब्लम होने की संभावना है. तो ये जो फ्रिक्वेंसी का जो एक चित्र उस साउंड स्पेक्ट्रम में दिखता है उसको डायग्नोस्टिक टूल के हिसाब से भी यूज करने का काफी सारा प्रयास हुआ है. तो मतलब हम कैसे जुड़े हुए हैं फ्रीक्वेंसी नाम की बात से, ये मैं बार बार आपको कहना चाहता हूं. और फ्रीक्वेंसी का संबंध म्यूजिक के साथ में भी है, तो म्यूजिक हमारी हमारी साथ में कैसे जुड़ा हुआ है. अभी जैसा कि अभी बताया मैंने कि फ्रीक्वेंसी समझो कि एब्सेंट है तो क्या किया जाए, तो ब्रेन मतलब उसका मतलब ये रहा हो रहा है कि ब्रेन वो पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी जनरेट नहीं कर पा रही है. तो ब्रेन को किसी तरह से वो फ्रीक्वेंसी अगर हम देंगे या तो किसी म्यूजिक को लेकर या तो किसी खाद्य पदार्थों को लेकर या तो जिसकी फ्रीक्वेंसी उससे मैच करती हो ऐसा कुछ भी, तो वो फ्रीक्वेंसी उसको अगर मिलेगी तो ब्रेन विल स्टार्ट जनरेटिंग दैट टोन, योर साउंड स्पेक्ट्रम विल बी करेक्टेड एंड you will be again back to your own harmony. So, मतलब जो हमारी बॉडी में अलग अलग फ्रिक्वेंसियाँ काम कर रही है अलग अलग अवयवों की अलग अलग मसल्स की, उनके अंदर एक प्रकार का आपसी सामंजस्य है जिसको हम कहेंगे ऑर्केस्ट्रेशन है. मतलब पूरा एक ऑर्केस्ट्रा और ये ऑर्केस्ट्रा के अंदर मतलब कई तरह के इंस्ट्रूमेंट्स हैं और ये कई तरह के इंस्ट्रूमेंट अपने आप में और एक दूसरे के साथ में कोऑर्डिनेटेड है
अगर किसी भी ऑर्केस्ट्रा का किसी भी एक लेट अस से एक वायलिनिस्ट वो अगर बेसुरा हो गया तो वो क्या करेगा, पूरी मेलोडी को धीरे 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 खा जाएगा, पूरी मेलोडी धीरे धीरे बेसुर होती जाएगी। या तो फिर हम गाते गाते ऐसा समझो कि तानपुरे की तान उतर गई, तो क्या करना पड़ता है, गाना बंद करके भी उसको तार को पहले ट्यूनिंग करना पड़ता है। तबला बेसुरा हो गया तो तबले को पहले उसको ट्यून में लाना पड़ता है, क्योंकि उसके बिगर वो तुम उसको अच्छे से परसीव नहीं कर पाते। मतलब ये जो बेसुरापन आने की जो प्रक्रिया है, वही प्रक्रिया अपने शरीर के अंदर भी हमारे अवयवों के बीच में जब फ्रीक्वेंसियों का सामंजस्य बिगड़ जाता है तब होती है। और इसी को, इसकी वजह से क्या होता है, वो पर्टिकुलर अवयव जो है वो अपनी ईज से यानी अपनी ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी से बिखर जाता है, तो बदल जाता है और फिर वो बेसुरा होने लगता है और वो अपनी ईज से हट जाता है यानी डिसीज हो जाता है, दैट इज डिसीज। तो उस अवयव को वापिस उसको अगर हमें उसको इसके ऊपर लाना है तो क्या करना पड़ेगा, तो उसको जो चाहिए वो फ्रीक्वेंसी देनी पड़ेगी। वो फ्रीक्वेंसी हम म्यूजिक के जरिए दे, किसी साउंड के जरिए दे, या तो और किसी माध्यम से जरिए दे, वो कोई भी मतलब उसका जरिया हो, बट तो वो फ्रीक्वेंसी उसको मिलनी जरूरी है। थोड़ा सा मैं आगे चल के बात करूंगा कि रागों के बारे में, मतलब कि आऊंगा तब बात करूंगा, बट वादी संवादी या तो फिर ऐसी जो टर्मिनोलॉजीज आई कि वादी स्वर है संवादी स्वर है, तो क्या है, तो किसी स्वर का वादी स्वर जो है उसके इर्द गिर्द अगर हम क्लस्टर ऑफ नोट्स अगर नहीं बना रहे तो राग की शक्ल बिगड़ जाती है। राग की शक्ल बिगड़ जाती है मतलब क्या होता है कि जो राग से अपेक्षित परिणाम है वो बदल जाता है, मतलब कोई दूसरा ही परिणाम निर्माण होता है, परिणाम है पर दूसरा है जो राग से अपेक्षित नहीं है। हाँ, हम उसको अलग तरीके से सुन सकते हैं, पर अगर हम एक राग का नाम लेकर अगर उसके बात करेंगे तो वो जो परिणाम उससे अपेक्षित है उसको वो काम करना पड़ेगा। तो ये वादी संवादी जैसी जो टर्मिनोलॉजी वो भी एक प्रकार की उसी वो राग के व्यक्तित्व की वैसी फ्रिक्वेंसी आए कि जो उस राग के व्यक्तित्व को या तो फिर उसकी एनर्जी कंटेंट को या तो उसके रागत्व को बनाए रखती है। सो जाते जाते मतलब कि जो म्यूजिकल लोगों के साथ में मैं बात कर रहा हूँ इसके लिए, तो हालांकि ये बात भी हमारे लिए नई नहीं है, हमारे जो पुराने ग्रंथ है संगीत, फॉर एग्जांपल संगीत संगीत नारदीय शिक्षा, नारदीय शिक्षा उसके अंदर गात्र वीणा नाम के शब्द का प्रयोग हुआ है। मैं शरीर को एक वीणा के स्वरूप में सोचा गया है और वो वीणा के ऊपर जैसे अलग अलग जगह पर स्वरों को प्रस्थापन करते वैसे पूरी बॉडी में हमारे जो स्वर है वो स्वरों को प्रस्थापित करके देखा गया है। मतलब हमारा जो बेस है, बेस ऑफ द स्पाइन, वहाँ से लेकर ऊपर तक अलग अलग जो हमारे जो स्पाइनल कॉर्ड के जो अलग अलग वर्टिब्रा के जो अलग अलग यूनिट्स है वो हर यूनिट के ऊपर अलग अलग स्वरों को सोचा गया है, अलग अलग उसके कार्य क्षेत्र बताए गए। यहाँ तक कि रिसर्च तो यह भी कहती है कि अगर हम कुछ गाने का है, उस कुछ स्वर को गाने का अगर हम सोच रहे हैं तो वो पर्टिकुलर जगह पर स्पंदने तैयार हो जाती है जो मेजरेबल है, रिसर्च ने यह भी देखा है। नॉट ओनली दैट, हमारे दिमाग में भी यहाँ ऊपर ऑडिटरी कॉर्टेक्स है, तो जो भी हम सुनते हैं और जो भी हम गाते हैं या तो बोलते हैं वही फ्रिक्वेंसियां यहाँ पर ये ऑडिटरी कॉर्टेक्स में रेप्लीकेट होती है, वहां पर जनरेट होती है और जो टेस्ट प्रॉड को लेकर हम उसको सुन सकते हैं, ऐसा रिसर्च कहता है। तो मतलब कि जो भी हम म्यूजिकल इनपुट देते हैं बॉडी के अंदर उसका एज अ रिजल्ट कई सारी बातें बनती जाती है और उसके विषय में हम बात कर रहे हैं। सो डिसीज मीन्स डिट्यून ऑर्गन। ओके, अभी जब ब्रेन के अंदर के साउंड या तो फिर म्यूजिक हमारे ब्रेन के अंदर जब जाता है तो क्या होता है कि ब्रेन उसको रिस्पॉन्ड करता है, मतलब मे बी उसको कहेंगे फ्रीक्वेंसी फॉलोइंग रिस्पॉन्स। तो ब्रेन उसको रिस्पॉन्ड करता है, वो रिस्पॉन्ड करता है तो ब्रेन क्या करता है, वो भी कुछ फ्रीक्वेंसियां जनरेट करता है, मतलब ही रिस्पॉन्स मीन जनरेटिंग फ्रीक्वेंसी।
और ये फ्रिक्वेंसीज जैसा कि डॉक्टर्स लोगों को ज़्यादा इसके बारे में अधिकार है इसके बारे में बोलने का, पर जो भी मैंने पढ़ा है उसके बारे में वो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। जैसा कि अल्फा बीटा थीटा एंड डेल्टा, ये जो अलग अलग प्रकार की जो ब्रेन वेव्स है, जैसा कि अवेयरनेस है तो हम बीटा में है, जब हम आँखों को बीटा की फ्रिक्वेंसी 15 साइकिल्स पर सेकंड से ऊपर है, 20 साइकिल्स पर सेकंड, उसके नीचे अगर आँख बंद करते हैं तो हम नीचे आ जाते हैं और धीरे धीरे फ्रिक्वेंसी डाउन होने लगती है ब्रेन की, तो वो अल्फा फ्रिक्वेंसी जिसको कहेंगे वो 8 साइकिल्स पर सेकंड तक है। उसके बाद में हम मतलब वो जो है उसके बाद में हम सो जाते हैं तो 4 to 8 साइकिल्स पर सेकंड, और भी नीचे जाते हैं गहरी नींद में तो उसके भी नीचे, मतलब 4 साइकिल से भी नीचे हम फ्रीक्वेंसी जनरेट ब्रेन करती है। तो ये जो सब अल्फा बीटा थीटा डेल्टा नाम की जो बातें हैं वो कुल मिलाकर उसका एक ब्रेन जो उसके पास में जो स्टिम्युलस आता है उसके बाद में वो एक फ्रीक्वेंसी फॉलोइंग रिस्पॉन्स जनरेट करता है, और वो रिस्पॉन्स इन टर्म्स ऑफ फ्रीक्वेंसी जनरेट करता है, और इसकी वजह से हमारी ब्रेन की हमारी मतलब की जो कॉन्शियसनेस है वो कॉन्शियसनेस या तो वो कॉन्शियसनेस तैयार होती है, मतलब हमारा मूड कहेंगे या तो हमारी स्टेट ऑफ माइंड कहेंगे वो डिपेंड्स ऑन व्हाट काइंड ऑफ ब्रेन वेव पैटर्न्स यू आर जनरेटिंग। सो ये ब्रेन वेव पैटर्न्स जिस प्रकार से जनरेट होंगे जैसे भी होंगे उसके मुताबिक हमारी कॉन्शियसनेस होती है। तो इसके ऊपर भी अगर मैं थोड़ी सी बात करूँ तो एक डॉक्टर एना वाइस करके है, उन्होंने काफ़ी सारे अच्छे अच्छे लोगों को, मतलब सक्सेसफुल डॉक्टर्स या तो फिर सक्सेसफुल अलग अलग फील्ड के कई सारे लोग, उन लोगों को जब अपने पीक समय में जब होते हैं तो उनके ब्रेन वेव पैटर्न्स कैसे होते हैं उसका स्टडी किया है, और उसके ऊपर से उन्होंने कई सारे निष्कर्ष निकाले हैं, और निष्कर्षों को लेकर वो मतलब कि मैंने पढ़ा है, उन्होंने ऐसा कहा है कि किसी भी बालक को अगर पर्टिकुलर प्रकार का अगर हम बनाना चाहते हैं तो वो पर्टिकुलर काइंड ऑफ ब्रेन वेव पैटर्न्स अगर उसमें जनरेट होते तो धीरे धीरे उस बालक की जो मानसिकता है या तो फिर उसका जो थिंकिंग है वो इस दिशा में जाता है, ऐसा उनका कहना है, और उसके ऊपर से वो कई सारे बालकों को ऐसा परिवर्तित कर चुकी है। तो मतलब कि ये भी एक ब्रेन वेव पैटर्न्स के बारे में, और ये जो विषय है उसको न्यूरो एकॉस्टिक्स ऐसा कहते हैं, न्यूरो एकॉस्टिक्स, इसके ऊपर काफ़ी अच्छा काम किया है, उनका नाम है डॉक्टर जेफरी थॉम्सन, बहुत ही अच्छे से काम उन्होंने किया है। सो इन द फॉर्म ऑफ इम्पल्सेस म्यूजिक देन फ्लोज टू स्पाइनल कॉर्ड टू कॉज इम्पैक्ट ऑन ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम एंड इन्फ्लुएंस हार्ट ब्लड प्रेशर एंड मसल टेंशन। तो मतलब जो भी फ्रिक्वेंसी फॉलोइंग रिस्पॉन्स तैयार हुआ वो धीरे धीरे पीछे से मतलब स्पाइनल कॉर्ड में से वो नीचे की ओर जाता है, और हमारी जो इम्यून सिस्टम है उसके साथ में उसका इसको इन्फ्लुएंस करता है, और हमारी ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम है उसको इन्फ्लुएंस करता है। मतलब सिंपथेटिक एंड पैरासिंपथेटिक, और सिंपथेटिक जो है वो भी हमारे मतलब कि बस में नहीं है, जो भी ब्रेन चाहता है उसी प्रकार से वो मतलब कि कुछ देखेंगे तो हार्ट बीट बढ़ जाना या तो फिर कुछ ब्लड प्रेशर बढ़ जाना या तो फिर अचानक से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाना या तो फिर पसीना छूटना ऐसी वगैरह जो बातें, या तो मेटाबॉलिज्म का रेट एकदम से कम हो जाना वगैरह, ये सब बातें ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम के साथ में कनेक्टेड है, पैरासिम्पथेटिक उसका भी रीज़न है वो बाद में बताऊंगा मैं, और उसको फिर से वापस लाने के लिए पैरासिम्पथेटिक जो उसके विरुद्ध काम करती है कि इलेवेटेड सिस्टम को वापस अपनी जगह पर लाना। तो ये जो पैरासिम्पथेटिक नर्वस सिस्टम है उसके ऊपर ये जो म्यूजिकल वेव्स जो नीचे जाती है उसको वो प्रभावित करती है। तो मतलब अपने आप को वापस एक एड्रेस लेवल पर लाने के लिए म्यूजिक का बड़ा योगदान है। दूसरी एक टर्म जो है इम्पॉर्टेंट उसको कहेंगे एंट्रेनमेंट। तो एंट्रेनमेंट मतलब क्या,
entrainment is a very important term because of entrainment, music is therapeutic in nature. One of the features of music is it is entrainment. Entrainment kya hai? It is not entertainment. Entertainment is different. Entrainment means, देखिए एक होता है रेजोनेंस. रेजोनेंस आपको मालूम है कि कोई भी चीज अगर यहाँ पर अगर ये बंद कमरे में की जो भी फ्रिक्वेंसी होगी वो फ्रिक्वेंसी अगर हम जनरेट करेंगे तो आवाज़ वो लाउड हो जाती है. तो वो क्या होता है कि वो फ्रिक्वेंसी इस फ्रिक्वेंसी से मैच करती है तो आवाज़ लाउड होता है. तो ये होता है एक रेजोनेंस, ये नेचुरल रेजोनेंस. परंतु कुछ बातें ऐसी है, मतलब रेजोनेंस का जो एक दूसरा आयाम ऐसा है कि जब किसी एक पावरफुल सोर्स होता है जिसका रेजोनेंस पावरफुल है तो वो दूसरे उससे न मिलते हुए सोर्स को भी रेजोनेट कर सकता है. वो कैसे करता है? तो दैट इज बिकॉज ऑफ एंट्रेनमेंट. सो मतलब हमारा जो बॉडी जो है, मैं सिंपल उदाहरण देता हूँ कि अगर हम रास्ते में से चल रहे हैं तो चलते चलते अगर कोई अचानक से कोई बारात जा रही है, बड़े धूमधाम से वो बड़े बड़े स्पीकर्स बज रहे हैं, तो होता क्या है, अपने अंदर उसकी धड़कने सुनाई देने, अपने अंदर धड़कने तेज होने लगती है. और भी थोड़ी देर के बाद में अगर वहीं पर खड़े रहेंगे तो उन धड़कनों के साथ में अपना दिल मैच करने की कोशिश करता है, उसके साथ में मैच होने लगता है. जितनी जोर से वो म्यूजिक आ रहा है उसके साथ में वो मैचिंग होने लगता है. ये क्यों होता है? क्योंकि एंट्रेनमेंट. तो ये एंट्रेनमेंट की वजह से दैट हैज ट्रांसफर्ड, दैट म्यूजिकल एनर्जी हैज फोर्स्ड आवर सेल्फ टू रेजोनेट विद दैट. सो दिस इज एंट्रेनमेंट. एकदम सिंपल उदाहरण समझने के लिए मैं दे रहा हूं. तो ये एंट्रेनमेंट की वजह से क्या होता है कि जो भी म्यूजिकल वेव्स है या तो फिर जो भी म्यूजिक है वो अलग अलग अवयवों के साथ में एंट्रेन हो सकता है. और क्या, तो साइंटिफिक टर्म्स के बारे में थोड़ी बात होने के बाद में अभी मैं दूसरी बात करूंगा कि हमारे पूर्वजों ने, मतलब हमारी परंपरा में जो आवाज नाम का जो तत्व है उस तत्व के बारे, उसका महत्व हमारे पूर्वजों ने कई सालों पहले से जाना है. और उसमें भी मैं आपको बताऊं, सिर्फ आवाज नहीं पर सेल्फ क्रिएटेड साउंड्स, मतलब हमारी अंदर से निकली हुई आवाज उसको इस्तेमाल करने का है, तो फिर उसका जो महत्व है, उसका जो प्रभाव है, पावर है, उसके बारे में हमारे पूर्वजों ने सालों पहले से जान के रखा है. और इसके लिए हमारे यहाँ सभी ट्रेडिशंस, ओरल ट्रेडिशंस होते गए, अलग अलग प्रकार के चैंटिंग आए, मंत्र आए, फिर ये संगीत आया, या तो फिर ट्रेडिशन भी ओरली ट्रांसफर होते गई. मतलब हमारे यहाँ ओरल एक्चुअली एक्सपीरियंसिंग, जो आवाज यहाँ से निकालो और उस आवाज को एक्सपीरियंस करो एंड बी विद दैट एक्सपीरियंस ऑफ दैट साउंड, इसके बारे में काफी सारी चर्चा हुई, जिसको योग कहा गया. मतलब योग क्या है? योग आपको यही सिखाता है कि जो भी पोस्चर्स हम बनाएंगे या तो फिर जो भी बात करेंगे, योग के कई सारे प्रकार में, ज्ञान योग है, कर्म योग है, हठ योग है, कई सारे, मतलब कि राज योग है, हर योग के बारे में उसकी जो एक उसके मूल में तत्व क्या है, तो तत्व यह है कि जो भी बात हम करते हैं उसके साथ में एक रूप हो जाओ, बी विद द एक्सपीरियंस. सो ये बी विद द एक्सपीरियंस वाला जो मामला है वो हमारी हर सोच की नींव है. इसके लिए इसको भी उन्होंने शब्द दिया नाद ब्रह्म. तो नाद ब्रह्म मतलब क्या कि नाद का भी जो एक एक्सपीरियंस तैयार होता है उस एक्सपीरियंस के साथ में बी विद दैट एक्सपीरियंस. मुझे अचानक से दूसरी बात आ गई, अगेन म्यूजिकल फ्रैटर्निटी, बहुत ही बड़े विद्वान, बड़े, इसको मैं मतलब सिर्फ वंदन ही करना चाहूँगा, इतने बड़े आदमी डॉक्टर केजी गिंडे. तो गिंडे साहब अपने एक किसी लेक्चर डेमोन्स्ट्रेशन में ये कह के गए कि बंदिश को अगर गाना है तो हम बंदिश बने, मानो कि हम ही बंदिश है, ऐसा एक्सपीरियंस करके
वो बंदिश को प्रस्तुत करें, मतलब खुद को उसके अंदर ढाल देना, खुद को उसी प्रकार से अपने को महसूस करो, यानी बी विद द एक्सपीरियंस. सो दैट इज ना द योग और दैट इज योग. और हमारी जो फिलोसॉफी को जो न्यू है वो योग है, मतलब किसी को किसी भी हमारी कार्य को लेकर उस अल्टीमेट तत्व की ओर जाना, यार अपने आप को उस तत्व की ओर ले जाना, ये हमारी फिलोसॉफी की न्यू है, परंपरा है. और इसके लिए सो इज नाद, सो नाद को लेकर भी नाद योग. सो नाद योग के भी मतलब सेल्फ क्रिएटेड साउंड, तो साउंड क्यों की करने चाहिए. फॉर एग्जांपल अभी कई सारे साउंड करने के तरीके उन्होंने निकाले, जैसा कि मंत्र, अभी मंत्र बोलो, जप करो, फिर स्तोत्र बोलो, स्तोत्र गाओ, फिर और भी कुछ, मतलब स्तोत्र मंत्र किसी और सामूहिक ओंकार का उच्चार करो, या तो ओम का उच्चार करो, बीज मंत्र करो, कई सारी बातें उन्होंने ढूंढ के निकाली कि कौन से प्रकार से ये इस इंस्ट्रूमेंट का उपयोग हो सकता है और उपयोग किस लिए, तो अल्टीमेट तत्व की प्राप्ति के लिए. सो तो वो करते करते जो हमारा संगीत डेवलप हुआ, वो संगीत का भी उसी दिशा में प्रवास हुआ, मतलब नाद योग या तो फिर ये हमारा संगीत योग, या तो फिर संगीत को लेकर भी अल्टीमेट उद्दिष्ट क्या है, तो ये राग को लेकर भी ऐसी अवस्था में पहुंचना, मानसिकता को ऐसी अवस्था में ले जाना ताकि हम एक ब्लिस का आनंद हो, मतलब एक ऐसी लेवल पर जिसको भरत ने रस थियरी के नाम की, हमारे यहाँ रस थियरी, हमारे यहाँ एस्थेटिक्स के बदले रस थियरी नाम का शब्द प्रयोग है, मतलब एक विशिष्ट भाव को परिपुष्ट करते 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 मन की या कॉन्शियसनेस की और उचित और उच्च अवस्था को जाते हुए एक ऐसी अवस्था में पहुंच जाना कि जहां पर सिर्फ आनंद की अनुभूति है, सिर्फ आनंद, मतलब वो आनंद बिहाग को गाकर मिला हो, या तो वो आनंद यमन को गाकर मिला हो, या तो तोड़ी को गाकर मिला हो. एक बार उस आनंद की कक्षा में हम पहुंच जाते तो वहां पर सिर्फ आनंद है. तब तक स्वर है कि ये तोड़ी के स्वर है, ये यमन के स्वर है, ये और कुछ है, और कुछ है, ये ख्याल है, ये ठुमरी है, ये धमार है, ये सब तब तक है. पर एक बार वो उसके परे हम चले जाते हैं तो सिर्फ आनंद है, मतलब उस आनंद की ओर जाने के लिए ये तंत्र का विकास होते गया, मतलब तंत्र को विकसित कैसे करना है वो उस को लेकर होते गया. तो इसके लिए हमारी जो राग की गायन परंपरा है उसके अंदर भी ये सब चीजें आते गए कि कौन सी बातें हम करते हैं, तो वो सबका संबंध उसके साथ में है. मैं आपको दूसरी एक रेफरेंस दूं कि मातंग मुनि, तो मातंग मुनि ने बृहद्देशी नाम का ग्रंथ लिखा, उन्होंने पहली बार ऐसा बोलते कि राग शब्द का इस्तेमाल किया, मतलब भरत का जो नाट्य शास्त्र है उस समय राग थे नहीं, और मातंग मुनि का जो बृहद्देशी लिखा गया 8th century में उसमें राग शब्द का प्रयोग है, मतलब तब तक वो राग की संकल्पना धीरे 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 400-500 साल में विकसित होते गई और उन्होंने उसका जिक्र किया. ठीक है, तो उन्होंने मतलब ये जो संगीत के बारे में उन्होंने मतलब कि ये कहा है कि ये करने का, ये करता हम क्यों करते हैं, मतलब राग का उपयोग क्या है. तो राग का उपयोग यानी राग को ब्यूटीफाई करने का जो मतलब है वो मतलब क्या है, या तो राग को ब्यूटीफाई करने के लिए जो गमक जो है वो गमक का इस्तेमाल भी उन्होंने पहली बार मतलब उसमें बताया, ये गमक का इस्तेमाल हम करते क्यों है. तो अंदर से जो उसका परिणाम निर्माण होता है, जो परिणाम हमें एक अपने उस तत्व के साथ में कनेक्ट करने में मदद करता है, वो कनेक्ट करने का एक्सपीरियंस करने की एक परंपरा, उसका उसकी नींव उन्होंने डाली, मतलब राग का विस्तार करना, ये भी एक विचार उन्होंने ऐसा मतलब मैंने पढ़ा है कि उन्होंने पहली बार दिया कि राग का विस्तार करना. तो राग को विस्तार करना है तो सुगम संगीत में हम क्या करते भी गाना गाते हैं, वो गायन को हम गाकर उसके बाद में उसको गायन को समाप्त करते, उसका विस्तार नहीं करते. हालांकि राग का हम विस्तार करते, तो विस्तार करते तो विस्तार क्यों करते हैं, तो विस्तार इसके लिए करते हैं कि वो धीरे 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 वो मानसिक अवस्था बदलते बदलते उस तत्व तक पहुंच जाए. जैसा कि हम अभी मतलब एक छोटा सा प्रसंग हम अगर देखते हैं, या तो कोई एक लघु कथा हो तो लघु कथा हो, या तो फिर कोई एक छोटा सा नाट्य एकांकिका देखते हैं लेटर से, या फिर छोटा सा किसी बड़े पिक्चर में से मूवी में से एक छोटा सा ही पोर्शन देखते हैं, तो हम
उस मानसिकता तक जा नहीं सकते, परंतु जब हम पूरी पहले से लेकर उसको पूरा देखते जाते तब धीरे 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 हम उस मानसिक अवस्था तक पहुंचते जो उस लेखक ने चाहा हो या तो फिर जो उस मूवी ने सोचा हो, उस अवस्था का हम जाते हैं। तो उसी प्रकार से ये राग को पहले सा को लगातार लगाने के बाद में अंतिम तिहाई तक हम जब धीरे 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 उसका विस्तार करते करते ले जाते तब वो मानसिकता हमारी कॉन्शियसनेस का फ्लो, हमारे इमोशंस का फ्लो एक बड़े ही नियंत्रित तरीके से उस दिशा की ओर ले जाने के लिए ये तंत्र का विकास किया गया। और ये तंत्र को मतलब कि ये तंत्र के माध्यम से वो विकास को, वो कॉन्शियसनेस के फ्लो को, वो इमोशंस के फ्लो को हम उस लेवल तक ले जाते हैं। और उसके बाद में आनंद, आनंद की अनुभूति, ब्लिस। तो ये हमारी परंपरा है, ये हमारा विचार है, ये सोच है। दूसरी एक सोच का दूसरा बिंदु मैं बताऊं कि स्पिरिचुअलिटी और हेल्थ, उसके अंदर हमारे लोगों ने मतलब ऐसा कहा है कि जो स्पिरिचुअलिटी का ऑपसूट ही हेल्थ है। मतलब जैसे जैसे आप स्पिरिचुअल बनते जाते हो वैसे हेल्थ वो अपने आप आने लगती है। मतलब हेल्थ क्योंकि हर लेवल पर आपके विचार बदलने लगते हैं, हर लेवल पर आपकी कृति विचार बदलने लगती है, विचारों का प्रभाव बदलने लगता है। तो ऐसा इसका परिणाम स्वरूप वो हमारे अंदर जो बदल होते जाते हैं तो उससे एक हेल्थ की ओर हम बाय नेचर बढ़ने लगते हैं। ये सामान्य ऐसा स्टेटमेंट है। उसके पीछे और भी दूसरे बस सब बातें हैं जो मैं अभी नहीं कर रहा हूँ। मतलब कि फिर कोई पूछेगा कि फिर अमुक कोई बड़े साधु हो गए उनको तो ये बीमारी थी तो वो कैसे, वो इसमें वो उसकी थियरी में के बारे में अभी मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, अभी मैं अपने विषय के साथ में बात। सामान्यतः ऐसा है कि जो स्पिरिचुअलिटी है उसका आउटकम है वो हेल्थ है। तो स्पिरिचुअल होते जाना और हेल्थ को पाना, नॉट ओनली दैट, आगे चलकर तो ये भी बात है कि जो स्तोत्र मंत्र जो कहे गए हैं वो मंत्रों के बारे में नहीं ऐसा कहते कि ये मंत्र किस पर है तो ये मंत्र अमुक रोग पर है, ये मंत्र से ये रोग दूर होगा, ये मंत्र अभी ये मंत्र पावरफुल जो है बने गए हैं या तो ऋषि मुनियों ने बनाए और जिसका कई मतलब योग्य व्यक्ति से अगर वो मिलते हैं तो उसके ऊपर परिणाम देखा भी जाता है। तो ये मंत्र का जो मुख्य उद्देश्य क्या है तो भौतिक सुख संपत्ति को प्राप्त करना यह नहीं है। यह मंत्र का उद्देश्य ऐसा है कि आध्यात्मिक सुख संपत्ति या आध्यात्मिक संपत्ति को प्राप्त करने में अगर हमारा शरीर बाधक हो रहा है, अगर हमारी व्याधियां बाधक हो रही है तो उनको कैसे शांत किया जाए उसके लिए मंत्रों की योजना बताई गई है। मतलब मंत्रों का उपयोग उसके लिए है कि भाई अपने शरीर को कि जिसके माध्यम से आप उस मकाम तक जाना चाहते हो उसको ठीक रखे, स्वस्थ रखे। तो ये जो तंत्र, देखिए तंत्र का विकास जो होते गया वो कैसे होते गया। आज हम पृथक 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 सब सोचते हैं, भाई कुछ भी पृथक नहीं है, सब पीछे से जुड़ी हुई बातें हैं। मतलब ये इस प्रकार से उसका तंत्र, रागों को रखने का तंत्र, उसके पीछे के विचार, वो फिर राग नाम का एक बात, राग यानी क्या है, राग यानी टोनल मंत्राज, विशिष्ट प्रकार के। मैंने पहले भी बताया कि सिर्फ सारे गमों पधनी सा गा देने से राग होता है क्या, नहीं होता है। उसको विशिष्ट तरीके से उसकी जब जोड़नी होती है तब उसमें से म्यूजिकल कंटेंट निर्माण होता है और राग निर्माण होता है। तो ये जो विशिष्ट जोड़नी जो है वही तो मंत्र है। मतलब समझो कि अभी अ से लेकर ज्ञ तक सभी जो मूलाक्षर है वो बारह खड़ी है, वो अगर हम रोज बोलेंगे तो मंत्र हो गए क्या, तो मंत्र नहीं हो सकते। तो विशिष्ट तरीके से जब वो जोड़नी को जोड़ा जाता है तब उसमें से मंत्र निर्माण होता है और तब उसका विशिष्ट परिणाम मिलता है। वैसे संगीत में कि विशिष्ट तरीके से वो जोड़नी को ही हम राग कहेंगे और वो रागों को फिर वहन करने का भी विशिष्ट तरीका, वो तरीकों को लेकर हम चलते हैं तब वो मानसिक अवस्था तक पहुंचते हैं। तो रागाज आर ऑल्सो टोनल मंत्राज विच अफेक्ट अवर हेल्थ, मतलब इन्फ्लुएंस अवर हेल्थ। सो विशिष्ट प्रकार के संगीत को, विशिष्ट प्रकार के राग को, विशिष्ट प्रकार की सांगीतिक वातावरण में अगर हम बने रहते हैं तो उसके परिणाम स्वरूप हेल्थ की निर्मिति होती है। तो ये मतलब हम देखिए
यहां पर एक बिंदु स्ट्रेस वाला भी है। स्ट्रेस हम सबको मालूम है, स्ट्रेस यानी क्या उसके बारे में बात नहीं करता हूं क्योंकि स्ट्रेस सबको मालूम है। अभी स्ट्रेस ये हमारी जिंदगी के मतलब कि वास्तविकता बन चुका है, मतलब कि ऐसा कभी नहीं हो सकता कि स्ट्रेस है ही नहीं किसी को, कुछ ना कुछ प्रकार का स्ट्रेस तो जरूर अवश्य होता है। अभी होता क्या है, अगर इस स्ट्रेस को हम डील नहीं कर पाए तो वो एक्यूमुलेट हो जाता है और एक्यूमुलेट होने के पश्चात वो धीरे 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 एक विशिष्ट रोग में परिवर्तित होता है, ठीक है। तो या तो फिर विशिष्ट सोच की वजह से, मतलब मुझे अगर किसी आदमी की अगर डर लग रहा है तो वो जो डर लगता है तो अगर उस आदमी के संपर्क में मैं बार बार आता हूं तो वो डर मेरा बने रहता है। अभी मैं उसको मतलब वो एक परमानेंट एंटिटी बन गया। मतलब स्ट्रेस के बारे में भी ऐसा है, या तो मतलब स्ट्रेस पहले तो थोड़ा सा महसूस होगा, बाद में और थोड़ा महसूस होगा, फिर धीरे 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 उसकी आदत बन जाती है और आदत बनने के बाद में हमें महसूस भी नहीं होता है कि हम स्ट्रेस में है, ये स्टेज आ जाती है और उसका रिजल्ट ऐसा होता है कि कोई बड़े एक रोग के अंदर हम परिवर्तित हो जाते और अचानक से हमें मालूम पड़ता है कि अरे ये तो क्या हो गया। पर उसके पीछे अगर जाते तो मालूम पड़ता है तो वो जो मुझे डर था किसी आदमी का, दैट हैज रिजल्टेड इनटू दिस काइंड ऑफ डिसीज। तो ये मतलब कि जो भी प्रकार का टोनल मंत्र या तो संगीत हम सुनते जाएंगे करते जाएंगे उसके फलस्वरूप ये जो हेल्थ है वो हेल्थ एड्रेस होगी। तो हाँ, तो मतलब रात को जो इलेबोरेट करने का जो तरीका है वो कैसे है? हम आलाप करते हैं, हम लयकारी करते हैं, हम कुछ ताने करते हैं, हम कुछ मतलब तात्पर्य मतलब मैं लेट मी कम टू द पॉइंट कि हम इसमें कुछ कंटेंट ऐसा है कि जो इमोशनल कंटेंट है, फॉर एग्जांपल आलाप। सो आलापचारी का जो कंटेंट है और राग को लेकर, राग के स्वरों को लेकर, वो इमोशनल कंटेंट है। उसके अंदर लयकारी का जो कंटेंट है वो इंटेलेक्चुअल कंटेंट है, मतलब इट एड्रेसेस इंटेलेक्ट। उसमें कुछ कंटेंट ऐसा है कि जो वैसे के वैसा ही है, फॉर एग्जाम्पल मुखड़ा। वो मुखड़ा कैसा है कि हम भाई आमतौर पर सामान्यता वो वैसे के वैसे हम रिपीट करते हैं, वो उसके बाद में फिर से कुछ इलेबोरेट करते हैं, मतलब वी इंक्रीज म्यूजिकल टेंशन इन आवर्तन एंड देन वी कम टू सम, मतलब हम वी अप्रोच द सम इन वेरियस वेज। सम पर आना मतलब ये सम शब्द भी इसी प्रकार से, सम मतलब क्या, एक सम अवस्था प्राप्त करना, मतलब जो भी म्यूजिकल टेंशन हमने जनरेट किया है उसका एक रिजोल्यूशन वो देना, मतलब एक मुखड़ा फिर से वो हम गाते तो उसका रिजोल्यूशन मिल गया, हम सम अवस्था में आ गए, रेडी फॉर डिलीवरिंग नेक्स्ट थॉट। सो बीच बीच में सम होती है, यहां तक कि आलापचारी में भी आगरा घराने की परंपरा में आपको मालूम है कि नोमतुम करते हैं, नोमतुम के बाद में बीच बीच में सम बताई जाती है। आलापचारी में भी नोमतुम के आलापचारी में भी थम होती है ये जो सम बीच में आ जाती है। तो सम क्यों है कि एक थॉट पूरा हो गया दूसरा थॉट चालू हो गया, तो सम जो है सम अवस्था प्राप्त करना ये उसका उद्देश्य है। उसके बाद में हम आलापचारी में इमोशनल कंटेंट है, तान अगर हम करेंगे स्वर करेंगे तो उसमें कई सारी ब्रेन को मतलब कि इंटेलेक्ट को हम एड्रेस करते हैं। फिर मुखड़ा है वो उसी बात को दोहराते हैं, मतलब हमारी बॉडी हमारा माइंड एंड हमारा इंटेलेक्ट और हमारे इमोशंस हमारा ये सब को हम ये प्रोसेस में हम एड्रेस कर रहे हैं। जब हम आलापचारी कर रहे हैं तब हमारे अंदर के जो इमोशंस है वो इमोशंस को हम एक प्रकार से वेंट दे रहे हैं। जब हम लयकारी करते हैं तो हमारा जो इंटेलेक्चुअल कंटेंट जो हमारी ब्रेन है जिसको लयकारी पसंद है उसको हम कुछ देते हैं, मतलब उसको हम खाद्य देते हैं। फिर कुछ ऐसी बातें कि जो बॉडी को कैसा है कि भी एक ही प्रकार का कंटेंट ज़्यादा अच्छा लगता है, मुखड़ा बोलो एक ही चीज़ कि भी एक ही प्रकार से गए। फॉर एग्जाम्पल मैं सिंपल समझने के लिए एकदम लेमैन एग्जाम्पल देता हूँ कि सामान्यतः हम जो हमारा रोज का रास्ता है वो उसी रास्ते से जाना हम पसंद करते हैं, मतलब बिना कारण हम रास्ते को बदलना नहीं चाहते क्योंकि उस समान रास्ते से जाने में हमें अच्छा लगता है कि एक ही रास्ते, वो जो बात है वो बाड़ी वाली बात है। तो इस प्रकार से मतलब कि बॉडी माइंड एंड इंटेलेक्ट ये सबको एड्रेस करने का जो तरीका है वो हमारे
गायन के अंदर या तो राग विस्तार के अंदर है। उसके अंदर तीन बातें हैं, शब्द अनुसंधान, अर्थानुसंधान और भाव अनुसंधान। शब्द अनुसंधान मतलब कि जो शब्द है उसके वाइब्रेशन से, अर्थ अनुसंधान मतलब जो शब्दों का अर्थ है उसके साथ में हम जुड़ने का प्रयत्न करते हैं अर्थानुसंधान, और इमोशंस या तो भाव, भाव के अनुसंधान, भावानुसंधान। ये तीन प्रकार का अनुसंधान हम उसके जरिए साधने का प्रयत्न करते हैं। और उससे होता क्या है कि सिस्टम ऑफ राग कैप्चर्स होल रेंज ऑफ इमोशंस एंड फीलिंग एंड फीलिंग्स ऑफ कंप्लीटेडनेस, उसका हमें उसमें से एहसास मिलता है। तो इस प्रकार से राग जो है वो टोनल मंत्रा है, और उसका परिणाम हमारे हेल्थ पर बहुत ही पॉजिटिव होता है। ओके, समय थोड़ा सा कम रहेगा ऐसा मुझे बताया गया है। जोनाथन गोल्डमैन नाम का व्यक्ति है, उन्होंने काफ़ी सारी बुक लिखे है, उसमें से एक हमिंग इफेक्ट नाम का उनका बुक है, आप नेट पर सर्च कर सकते हो हमिंग इफेक्ट। उस बुक के अंदर उन्होंने हमिंग या तो ओमकार चैंटिंग या तो मंत्रा चैंटिंग या तो सेल्फ अटर्ड साउंड, उसका परिणाम कैसे होता है, बॉडी के अंदर क्या होता है, उसके बारे में बात की है। उन्होंने ऐसा कहा है कि ऐसा करने से हमारी मतलब ओमकार का चैंटिंग या तो हमिंग करने से नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज होता है, और नाइट्रिक ऑक्साइड का जो परिणाम है वो वैसोडाइलेशन मतलब कि हमारी जो वेन्स है या तो ब्लड वेसल्स है उसको एक्सपांड करने में होता है। मतलब वो एक्सपांड होने की वजह से ब्लड फ्लो बढ़ता है, ब्लड फ्लो बढ़ने की वजह से हर सेल के पास जाने वाला ऑक्सीजन कंटेंट बढ़ता है, और जो ब्लड प्रेशर का जो इलिवेटेड अगर है तो वो नॉर्मल से की ओर ड्रॉप डाउन होने लगता है। अलावा उसके हम जब सामूहिक चैंटिंग करते हैं तो ऑक्सीटोसिन नाम का पदार्थ है उसका रिलीज हर किसी में होता है, और एक प्रकार का अति सुख की जो हमें अनुभूति होती है सामूहिक चैंटिंग में वो ऑक्सीटोसिन की वजह से होती है। उसके बाद में ब्रेन के अंदर मेलाटोनिन नाम का एक जो पदार्थ है वो उसका स्तर बढ़ने लगता है, उसका स्तर बढ़ने से हमारी नींद सुधरती है, और मतलब कि एक जो स्ट्रेस का लेवल है वो स्ट्रेस का लेवल डाउन होने में उससे उसकी मदद होती है। तो मैं अभी फास्ट जा रहा हूँ। मेलाटोनिन का एक दूसरा फंक्शन यह है कि इट इज़ एंटी ऑक्सीडेंट, एंड इसकी वजह से एंटी एजिंग प्रोसेस इज बूस्टेड। सो दिस इज अबाउट व्हाट ही सेज इन हमिंग इफेक्ट। दूसरा एक डॉक्टर हर्बर्ट बेंसन, जिसके बारे में मैं जिक्र करना चाहूँगा, ये भी आप नेट पर सर्च कर सकते हो। उन्होंने रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स नाम की टर्म दी, उसके ऊपर उन्होंने कई सालों तक रिसर्च किया, और उन्होंने जो सिंपल बातें दो तीन बताई वो मैं बताता हूँ। उनका कहना है कि स्ट्रेस इज इन्वायरमेंटल कंडीशन दैट रिक्वायर बिहेवियोरल एडजस्टमेंट। मतलब किसी भी बिहेवियोरल एडजस्टमेंट करने की हमारे में फोर्स होता है तो वो करने के लिए हमें वो स्ट्रेस की ज़रूरत पड़ती है। तो और मतलब ये बिहेवियरल एडजस्टमेंट कई सारे प्रकारों में हो सकता है। मतलब हमारा जो इंस्टिंक्ट अंदर का जो प्रोग्राम है वो कैसा है कि अगर किसी बात को हम फेस करते हैं तो हमारे अंदर एक प्रकार का रिस्पांस तैयार होता है। वो रिस्पांस क्या है? फाइट और फ्लाइट रिस्पांस। मतलब किसी सिचुएशन को फेस करने के लिए अगर हमें फेस करना पड़ता है अनवांटेड सिचुएशन को, तो या तो हम फाइट रिस्पांस क्रिएट कर दें या तो फ्लाइट रिस्पांस क्रिएट करते हैं। मतलब हम उसके साथ में जूझ जाते हैं या तो वहाँ से हम पलायन हो जाते हैं। ये हमारा नेचुरल दिया हुआ नेचर से बाय डिफॉल्ट अपने अंदर जो उसका जो हजारों सालों से अंदर पड़ा हुआ रिस्पांस है। अभी कई बार क्या होता है कि हम फ्लाइट भी नहीं कर सकते, मतलब उसमें से पलायन भी नहीं कर सकते, और उसको फाइट भी नहीं कर सकते, मतलब कि उसके साथ में झगड़ा भी नहीं कर सकते, और अंदर ही अंदर घुटन होने लगते हैं। तो ऐसी जब सिचुएशन आती है और ऐसी सिचुएशन जब बार बार आती है तो जो रिस्पांस तो तैयार हो जाता है, मतलब हम ये इसमें से कुछ करना चाहते हैं पर कर नहीं पा रहे, तो वो इलेवेटेड जो एक सिचुएशन पैदा होती है, जो तो इलेवेटेड सिचुएशंस और वो कायम रहती है, तो
तो इसकी वजह से उसकी जो अपोजिट सिस्टम है पैरासिम्पथेटिक सिस्टम जो वो उसको वापस जो जीरो लेवल पर या तो एट्रेस लेवल पर लाना चाहती है वो ला नहीं पाती है। तो इसकी वजह से क्या होता है वो स्ट्रेस एक्यूमुलेट होने लगता है और जो ये स्ट्रेस रिस्पॉन्स के अपोजिट रिस्पॉन्स जिसको हम रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स कहते हैं वो हम जनरेट मतलब जनरेट नहीं कर पाते अंदर से। परंतु वो अलावा उसके उन्होंने ऐसा बताया कि जैसा कि हम मेडिटेशन करते हैं या तो फिर कोई अच्छा संगीत करते हैं या तो अच्छा संगीत सुनते हैं या तो फिर जैसा मैंने पहले बताया कि म्यूजिकल डाइट का फॉलो करते हैं या तो फिर चैंटिंग करते हैं ओंकार का चैंटिंग करते हैं या तो स्तोत्र मंत्र बीज मंत्र जो भी आप चैंटिंग करते हैं व्हेन यू आर यूजिंग दिस वोकल इंस्ट्रूमेंट टू क्रिएट सेल्फ साउंड्स इन वेरियस वेज जो भी रास्ते हमें मालूम है तो उसका परिणाम ऐसा होता है कि ये रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स हम पैदा कर सकते हैं और मेडिटेशन की वजह से भी ये रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स विच इज अपोजिट टू स्ट्रेस रिस्पॉन्स वो पैदा करते जिसकी आज की तारीख में अत्यंत आवश्यकता आप सब जान रहे हैं। तो ये रिस्पॉन्स क्रिएट करने यहाँ पर म्यूजिक का संबंध है, ये रिस्पॉन्स जनरेट करने का एक अत्यंत पावरफुल ऐसा जो जरिया है वो है म्यूजिक। और म्यूजिक और म्यूजिकल मेडिटेशन मतलब मेडिटेशन मीन्स अगेन व्हाट बी विद द एक्सपीरियंस मतलब अपना जो भी म्यूजिकल एक्सपीरियंस आप क्रिएट कर रहे हो उसके साथ में बने रहने की कला। नॉट ओनली दैट जो भी एक्सपीरियंस हम या तो जो भी वाइब्रेशंस हम निर्माण कर रहे हैं वो वाइब्रेशंस उसके पीछे सही इंटेंट को लगाकर अपनी डेफिनेट जगह पर उसको ले जाना उसका अभ्यास ये भी बताया गया। मतलब कि मैं ओमकार साधना अगर कर रहा हूँ तो ओमकार का या तो फिर म्यूजिक कर रहा हूँ तो ये म्यूजिक के वाइब्रेशंस मुझे बॉडी के विशिष्ट चक्र पर या तो विशिष्ट एनर्जी सेंटर पर अगर ले जाने तो उसको मैं ले जा सकता हूँ। ले जाने की अपने आप में अगर थोड़े अभ्यास के बाद में एक क्षमता निर्माण हो सकती है। अगर हम बैठे तो बैठे बैठे ही हमारी शरीर की किसी भी जगह पर अगर हम हमारी पल्स को सुनना चाहते हैं जानना चाहते हो तो महसूस करना चाहते तो थोड़े अभ्यास के बाद में हम ये कर सकते हैं। मतलब हमारा जो अटेंशन है वहाँ पर ले जाना हमारा इंटेंट वहाँ पर ले जाना और ये म्यूजिक के माध्यम से उसको ले जाना ये हम कर सकते हैं। तो ये इंटेंट जो है ये भी एक महत्वपूर्ण बात है म्यूजिक के साथ में करने के लिए। ओके देन एक बात मैं एक नाम और बोलूँगा कैंडिस पर्ट जिन्होंने द मोलिक्यूल्स ऑफ इमोशन नाम का पुस्तक लिखा है उसके अंदर उन्होंने ये बातें मतलब की कही है कि कैसे ब्रेन अलग अलग प्रकार के रिस्पॉन्सेज जनरेट करता है मतलब कि न्यूरो ट्रांसमीटर्स कैसे काम करते न्यूरोपेप्टाइड्स कैसे रिलीज होते देन ये संदेशावाहक मतलब कि हाउ दे कैरी द मैसेजेस टू द सेल हाउ द सेल रिसीव द मैसेजेस देन हाउ दीज मैसेजेस आफ्टर रिसीविंग बाय सेल हाउ सेल बिकॉज ऑफ इट्स ओन इंटेलिजेंसी डिसाइड्स व्हाट टू डू और हाउ टू रिएक्ट टू the message which it has received और इस प्रकार से अपने बॉडी में अचानक से परिवर्तन कैसे आता है। मतलब कि मान लो कि कोई एक जगह है जहाँ पर कोई एक लड़की या तो कोई बच्ची अचानक से गई और तो उसको अचानक से ऐसा लगता है कि अरे कुछ गड़बड़ है मुझे यहाँ से हट जाना चाहिए। अब ये अचानक से जो रिस्पॉन्स क्रिएट होता है ये अचानक से क्या ब्रेन को ऐसा मैसेज गया है परसेप्शन से कि भाई ये यहाँ पर गड़बड़ है तो मेरे ब्रेन क्या करता है अचानक पूरा एक पर्टिकुलर काइंड ऑफ केमिकल्स रिलीज कर देता है और पूरी बॉडी में अचानक से डर पैदा हो जाता है और हम वहां से भाग जाती है। तो ये जो ब्रेन का जो फंक्शनिंग करने का जो तरीका है यूजिंग इट्स फ्रीक्वेंसी ब्रेन एज अ फ्रीक्वेंसी जनरेटर ब्रेन एज अ केमिकल जनरेटर तो ये सब को लेकर ब्रेन अपने सबके साथ में कॉम्युनिकेट करता है जिसका संबंध म्यूजिक के साथ में है। तो हाँ तो मोलिकल्स ऑफ इमोशन के अंदर उन्होंने ये बातें कही है कि किस प्रकार से संदेशाओं का आदान प्रदान चलता है। उन्होंने तो यहाँ पर तक कहा कि ब्रेन और बॉडी ये मतलब इफ ब्रेन इज अ कॉन्शियस माइंड पूरी बॉडी इज सब कॉन्शियस माइंड मतलब कि कॉन्शियस माइंड और सब कॉन्शियस माइंड ये दोनों सिर्फ एक दूसरे से कोई किसी ब्रिज के माध्यम से जुड़े हुए है ऐसा नहीं है तो वो एक ही है there is no separation they are one but you cannot separate one from other matlab jo bhi hum soch rahe hain jo bhi hum kar rahe hain jo bhi intention rakh ke hum kar rahe hain
whatever thought we choose to think, whatever action we choose to act, everything has a reaction. And every reaction has to carry a message to the cells of the body, and those message rule our cells. मतलब इसीलिए मतलब कि पॉजिटिव थिंकिंग या तो फिर अच्छी बातें बोलना, अच्छा सुनना, अच्छा करना, अच्छा गाना, जो भी मतलब कि म्यूजिक के अंदर अच्छा संगीत करना, ये सब का जो परिणाम है वो इस प्रकार से अपनी बॉडी पर होते रहता है. और मतलब कि वी हेल्थ इज अचीव्ड एंड हेल्थ की हमारे जो उद्देश्य है उसकी ओर हम अग्रेसर होते जाते हैं. देन राजेश सर कितना समझ आ गया, एक फाबियन ममन करके जो आदमी है मतलब साइंटिस्ट है उनके बारे में मैं थोड़ी सी बात करूंगा. वो पेरिस में है, फाबियन ममन, आप इनका भी सर्च कर सकते हो. ही स्टडीड द इफेक्ट ऑफ म्यूजिक ऑन नॉर्मल एंड मैलिग्नेंट सेल यूजिंग साउंड ऑफ ड्रम्स, गॉन्ग्स, फ्लूट, गिटार एटसेट्रा. He studied it on healthy blood cells, hemoglobin cell, and HeLa naam ka cancer cell from uterus. He found that at 30-40 decibels, the sound always produced noticeable change in the cells. As the sound progressed up the musical scale, the cancer cell got exploded at certain frequency. Very mahatvapurna baat. एक्सपेरिमेंट yielded मोस्ट ड्रामेटिक इफेक्ट when ह्यूमन वॉइस वॉज यूज. मतलब ये तो अलग अलग इंस्ट्रूमेंट की यूज की उन्होंने बात की, अगर ह्यूमन वॉइस से भी उन्होंने प्रयोग किया फाबियन ममन साहब ने. इन अनदर एक्सपेरिमेंट ही आस्क्ड टू सिंग 7 म्यूजिकल नोट्स टू हिज ओन एक्सट्रैक्टेड ब्लड. मतलब एक आदमी को उन्होंने बुलाया, उनका यहाँ से ब्लड लिया और ब्लड सेल को उनको उस आदमी को बोला कि सिंग. मतलब उन्होंने म्यूजिकल नोट्स सिंग करने को बोला, तो उनके ओन एक्सट्रैक्टेड ब्लड सेल को जब वो गाना सुनाते हैं तो विथ ईच नोट द एनर्जी फील्ड ऑफ द सेल चेंज इट्स शेप एंड कलर. ये सारा रिसर्च नेट पर अवेलेबल है, इसके चित्र भी अवेलेबल है, आप देख सकते हो. तो इट चेंजेस शेप एंड कलर विथ ईच चेंज इन फ्रिक्वेंसी, इट चेंज इन पिच लेवल एंड एट पर्टिकुलर नोट द ब्लड सेल produce very balanced shape with vibrant magenta color. So he concludes ki that particular frequency can be the most healing frequency for that person. Matlab jis frequency par ye cell acche se shape leta hai aur acche se ekdam energy field demonstrate karta hai, wo uski हीलिंग फ्रीक्वेंसी है, ऐसा उनका कहना है. देर आर सम अदर नोट्स जैसा कि वाइब्रो एकॉस्टिक्स है, इसमें सम म्यूजिक सब टेबल्स होते, टेबल्स या चेयर्स या ऐसा कुछ मतलब क्या ऐसे कुछ बेड्स होते हैं जिसके ऊपर आदमी को सुलाया जाता है और पर्टिकुलर प्रकार का संगीत उसको सुनाया भी जाता है और थ्रू दैट बेड उसके वाइब्रेशंस उसको दिए जाते हैं. सो ये भी इसको वाइब्रो एकॉस्टिक्स नाम का नाम दिया है इस प्रकार की टेक्निक को. देन ट्यूनिंग फॉर थेरेपी है जिसमें इट इज़ पायनियर्ड बाय अगेन जॉन बाउली मतलब स्पेलिंग BEAULIEN ऐसा स्पेलिंग है. ये टेक्निक उन्होंने पायोनियर की है. इसमें उन्होंने क्या किया, ट्यूनिंग फॉर का उपयोग किया. मतलब दो ट्यूनिंग फॉर अलग अलग फ्रिक्वेंसी के, लेट अस से सा और प, वो एट ए टाइम यहाँ सा सुनाई देगा, यहाँ प सुनाई देगा. तो ये करने की वजह से उन्होंने ऐसा पाया कि ब्रेन को जो दो अलग फ्रिक्वेंसी एट ए टाइम दोनों में से सुनाई देती है उसको परसीव करने के लिए ब्रेन के दोनों हेमिस्फीयर को आपस में काम करना पड़ता है और कॉर्पस कोलोसम थ्रू जो आदान प्रदान होता है उससे वो ब्रेन का जो फंक्शनिंग है वो बैलेंस होने लगता है और induces relaxation. ये जो अभी विषय अगेन ये न्यूरो एकॉस्टिक्स का विषय, मतलब दो अगर फ्रिक्वेंसी अगर थोड़े फर्क से हो
तो आपको मालूम है कि उसमें से बीट्स तैयार होते हैं, बीटी मतलब 100 और 105, तो या तो 100 और 110, तो वो दोनों अगर एक साथ में हम सुनते हैं तो जो 10 साइकिल का जो डिफरेंस आता है तो ब्रेन ट्राई टू एमिट दैट 10 साइकिल पर सेकंड, मतलब ही सडनली गोज इन टू अल्फा रेंज ऑफ इट्स ओन फ्रिक्वेंसी. सो इस प्रकार से उसको अचीव करने के भी प्रयत्न हुए है. देन देर इज वन सोनो पंक्चर. Sono puncture means here sound is projected into acupuncture points and meridian points shown by traditional Chinese medicine using tuning forks. But tuning fork ko lekar wo acupuncture point par seedhi frequency di jati hai. And similar kind of other therapies are biosonics and acutonics. Then using natural acoustic instrument, for example, using instruments like crystal balls, Tibetan balls, didgeridoo, Indian flutes, tanpura. They are sounded near body to create harmony. The traditional singing balls produce very special sound, rich in harmonics. It is made up of 7 precious metals. The sound that comes out of it is entrancing, therapeutic, and transforming. Again, ek udharan, Dr. Mitchell Gaynor, G-A-Y-N-O-R. You know, an oncologist the. Abhi nahi hai, abhi wo bhi guzar gaye. Used to practice Tibetan singing balls as a part of his treatment. मतलब cancer patient जब उसके पास में आते थे तो उसको chemotherapy या तो फिर जो देना पड़ता है तो chemotherapy देने से पहले उसका counseling करके उसको समझाते थे कि अगर मैं आपको ये भी करने को बोलूँ तो आप करोगे क्या, तो उसका mind बनाते थे. और फिर वो जो singing ball है उसका जो एक आपको अगर मालूम है तो उसका एक sound का एक वमल या तो फिर तरंगे कंटिन्यूस तरंगे निर्माण करके जो एक घुमारा पैदा होता है उस घुमारे के अंदर उस पेशेंट को अपनी आवाज को मिलाने के लिए वो कहते थे. मतलब कि जस्ट चैंट विथ इट व्हाट एवर यू फील लाइक, जस्ट आवाज को सिंग करो या तो फिर कुछ भी सिंग करो, अपनी आवाज को इसके साथ में मिलाओ. ये करने का फायदा उनकी पुस्तक, उनका पुस्तक का नाम है द हीलिंग पावर ऑफ साउंड. ये सारी पुस्तकें मेरे पास है, मतलब ऐसे नहीं सिर्फ वहाँ यहाँ वहाँ से लेके, ऐसा नहीं है, ये पुस्तक है, मैंने पढ़ी है, मैं आपको बता भी सकता हूँ. तो इस पुस्तक में उन्होंने ये बात कही है कि ऐसा करने से होता क्या है. तो वो जो आदमी के अंदर एक इनिबिशंस होते हैं कि मैं बात नहीं करूँगा, मैं ऐसी बात नहीं करूँगा, इसके साथ मैं बात नहीं करूँगा, या तो मुझे शर्म लगती है, या तो वगैरह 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 जो भी कुछ इनिबिशंस होते, धीरे धीरे उस लेवल में से वो आदमी बाहर आने लगता है. और बाहर होने आने के पश्चात उसको एक दिमाग में एक होता है कि नहीं, मुझे इस रोग से मुझे मुक्ति लेनी है. मतलब ही कैन, ही इज एबल टू प्रोग्राम हिज ओन माइंड, यस आई वॉन्ट टू कम आउट ऑफ दिस, मतलब इंटेंशन. और जैसे ये वो नक्की करता है वैसे वो म्यूजिकल साउंड का मतलब कि मिरेक्युलस परिणाम उसके ऊपर होने लगता है. और उनका मतलब उस पुस्तक में लिखा है उसके मुताबिक, मतलब किसी को अगर 10 केमोथेरेपी देनी पड़ने का अगर उनका डायग्नोसिस है तो 3-4 में ही काम हो गया. या तो किसी को 3-4 ही देनी है तो ऐसा समझो कि भाई कोई ज़रूरत ही नहीं, ये लेवल पर आ गया. तो ऐसे परिणाम उन्होंने इस उसके ऊपर मिले हैं. उनके कई वीडियोज़ भी यूट्यूब पर है, आप इनको देख सकते हो. मिचेल गेनोर ये उनका नाम. सो ओके, भारतीय के दृष्टि से अगर विचार करें तो जैसा कि जो मतलब हमारे यहाँ ऐसा कहा गया कि अनकंट्रोल्ड थिंकिंग की वजह से जो बात पैदा होती है, जो रोग पैदा होते हैं उसको हैंडल करने का तरीका यानी म्यूजिकल इंटरवेंशन. जो अनकंट्रोल्ड थिंकिंग या तो मंकी चैटर जिसको हम कहते हैं, मंकी माइंड चैटर, उसकी वजह से जो दिमागी हालतें बनते जाती है उसको इंटरवीन करने के लिए म्यूजिक का उपयोग बताया गया है. देन गांधर्व तत्व नाम का 4th century BC ग्रंथ है. देन राग चिकित्सा नाम का ग्रंथ है जो थेरापेटिक रोल ऑफ म्यूजिकल मेलेडीज के बारे में बोलता है. स्वामी हरिदास जी के बारे में हम लोग जानते हैं कि 16th century में उन्होंने इलनेस को ट्रीट करने के लिए रागों का इस्तेमाल वो करते थे, गाने का इस्तेमाल करते थे. देन संगीत सुधा जो 17th century में है उसमें नायक किंग रघुनाथ नायक
and his minister Govind Dikshitar discusses about effect of music on emotions. Then ancient work collected by King Shahaji at Tanjavur Library records the remedial use of music and psychological ailments. Then समय कम है इसके लिए मुझे फटाफट ऐसे थोड़ा ज्यादा ही ले लिया मैंने. चक्रज के बारे में आप जानते हैं, चक्रा उसको उसके भी स्वर दिए गए, हर स्वर का कैसे उसके ऊपर परिणाम होता है. देन कॉन्सेप्ट ऑफ रस, हमारे यहाँ रस थियरी है, जैसा कि आप जानते हो आठ स्थाई भाव है, उसके आठ रस है और अंततोगत्वा शांत रस है. मतलब इस रस की ओर जाने के लिए मतलब एक कॉन्स्टेंट अपलिफ्टमेंट ऑफ आवर कॉन्शियसनेस टॉवर्ड्स दैट, उसकी बात कही गई. देन कोशों के बारे में बात की है कि अन्नमय कोश मतलब स्थूल शरीर, प्राणमय कोश मीन्स सूक्ष्म शरीर, मनोमय कोश मीन्स माइंड एंड इमोशंस, विज्ञानमय कोश मीन्स विजडम का कोश, आनंदमय कोश मीन्स ब्लिस. तो इसमें से प्राणमय कोश और मनोमय कोश, यानी प्राणमय कोश मीन्स सूक्ष्म शरीर मतलब ओरा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी फील्ड, चक्रास, नाड़ीज, और मनोमय कोश मीन्स थिंकिंग, फीलिंग, फियर और मोटिवेशन, ये बारे में जो काम करता है. ये दो कोश के ऊपर संगीत या तो म्यूजिक या तो साउंड इसका परिणाम पाया गया है. मतलब कि ये दो कोशों को एक्टिवेट करने के लिए डेफिनेटली म्यूजिक काम करता है. मतलब कहीं भी ऐसा नहीं है कि कुछ भी आने दो सब म्यूजिक से अच्छा होता है, ऐसी बात कहीं भी नहीं है, किसी ने भी कही नहीं है. सो मतलब कि ऐसा एक आजकल देखने को मिलता है कि हाँ म्यूजिक से सब हो जाता है, ऐसा नहीं है. देर इज अ डेफिनेट एरियाज वेर इट वर्क्स एंड देर आर डेफिनेट एरियाज वेर इट डजेंट वर्क. तो मतलब जी जो भी वर्क कर सकता है उसके बारे में भी हमें सोचना चाहिए. बाकी तो साइमेटिक्स है, हैंस जेनी करके उनका पुस्तक है. देन द ईयर एंड द वॉइस बाय अल्फ्रेड कॉमेटिस. देन हीलिंग पावर ऑफ साउंड मिचेल गेनोर. ह्यूमन ट्यूनिंग बाय जॉन बॉलियो. देन मोजार्ट इफेक्ट बाय डॉन कैम्बेल. देन म्यूजिक एंड साउंड इन द हीलिंग आर्ट्स, ये किताब है अगेन जॉन बॉलियो. देन हाँ महत्वपूर्ण, द मिस्टिसिज्म ऑफ साउंड एंड म्यूजिक, दिस बुक इज रिटन बाय हजरत इनायत खान, जो यहाँ से सूफी संत मतलब थे. और मे बी इफ आई एम नॉट रॉन्ग, राजेश जी कैन करेक्ट मी बिकॉज इसके बारे में उनका गाढ़ा व्यासंग है. शायद ये म्यूजिक के पहले एम्बेसडर थे जो यहाँ से इन चीज़ों को लेकर बाहर गए, ऐसा मैं मानता हूँ. ही कैन करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग. तो उनकी इस बुक में उन्होंने इफेक्ट ऑफ साउंड ऑन फिजिकल बॉडी, द वॉइस, the healing power of music, rhythm, the mysticism of sound, vibration and power of word, इसके बारे में उन्होंने इस ग्रंथ में बड़े ही डिटेल में बात की है. अगेन मैं बोलता हूँ, mysticism of sound and music by हजरत इनायत खान. देन पावर ऑफ साउंड बाय अगेन जोशुआ लीड्स. दिस बुक इज अबाउट साइको एकॉस्टिक्स. इट डील्स विद द प्रोसेस ऑफ हियरिंग, हाउ साउंड असिस्ट इन लर्निंग, कम्युनिकेशन, सोशल इंटरेक्शन, how it affects our nervous system, इसके बारे में बात है. Then again एक self healing by Dr. रणजीत सिंह, ये भी बहुत ही बच्ची बुक है. इट इज इट हैज फोकस ऑन हाउ स्टिम्यूलेटिंग ऑफ पीनियल ग्लैंड थ्रू सेल्फ क्रिएटेड साउंड इंक्रीजेस इट्स प्रोडक्शन ऑफ मेलाटोनिन. मेलाटोनिन इज द हार्मोन विच इनहांसेस अवर स्लीप, वगैरह वगैरह मैं बात कर चुका हूँ. एंड वन मोर बुक, दिस इज योर ब्रेन ऑन म्यूजिक बाय डैनियल लेविटिन. इस बुक में ब्रेन कैसे काम करता है, म्यूजिक के साथ में वो इंटरेक्ट कैसे करता है, उसके बारे में बात की है. आई थिंक मैं लास्ट चीज़ पर आ गया हूँ. अभी सिर्फ मैं लास्ट 10 पॉइंट को मैं बोलूँगा और मेरा वक्तव्य ख़त्म कर दूँगा. मेरा अगर एंड करना है तो मैं ऐसा करूँगा कि सबके लिए मैं बोलता हूँ, क्रिएट अ हैबिट ऑफ लिसनिंग विथ हार्ट, माइंड एंड ब्रेन. Not just mind, not just brain, or not just heart, तीनों को लेकर सुनने की आदत डाले. Point number one. मतलब okay, उसके बाद में enjoy the music, do not analyze. क्या मैं इस जो मतलब कि music और health इसके बारे में बोल रहा हूँ,
डू नॉट एनालाइज का मतलब अन्यथा मत ले कि एनालाइज तो करना ही पड़ता है. एज अ टीचर आई मस्ट एनालाइज द म्यूजिक, दैट इज डिफरेंट थिंग. बट अगर हमें उस म्यूजिक से अगर हेल्थ के बेनिफिट पाने हैं तो उसको एनालाइज करने के चक्कर में मत पड़े, उसको माइंड हार्ट ब्रेन के साथ में उसको बी विद द एक्सपीरियंस, ट्राई टू क्रिएट अ हैबिट ऑफ बीइंग विद द एक्सपीरियंस, देन लिसन टू गुड म्यूजिक एटलीस्ट 4 times a day, मेक यूर ड्राइविंग बाथिंग ईटिंग कुकिंग मोर एंजॉयबल विद यूजिंग प्रॉपर म्यूजिक, लर्न टू सिंग और लर्न टू प्ले म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स अलॉन्ग विथ पैसिव लिसनिंग. लिसनिंग इज अ पैसिव काइंड ऑफ एक्शन, एक्चुअली सिंगिंग इज एक्टिव और एक्चुअली प्लेइंग. बट अगेन प्लेइंग से भी सिंगिंग इज मोर इम्पॉर्टेंट बिकॉज यू आर सिंगिंग विथ योर ओन इंस्ट्रूमेंट विच क्रिएट्स वाइब्रेशन इन साइड यू विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. Okay, then plan your musical diet every day to maintain good health. Be with the musical experience, very very important. मतलब कान पर कुछ गिर रहा है और अपना अपना कुछ चल रहा है, no. मैंने ये बात राजेश जी भी एक बार शेयर की थी कि जब हम पीछे बैठकर किसी कॉन्सर्ट को सुनते हैं तो हम उतनी मजा नहीं आती, उसी कॉन्सर्ट को अगर हम आगे बैठ के सुनते हैं तो ज्यादा मजा आती है. उसके दो कारण है. उसका एक कारण है कि हम वी कैन नॉट एस्केप, मतलब जो भी क्योंकि वो गाने वाला हमारे सामने ही है तो उसके सामने ही बैठे तो इधर उधर हम बात नहीं कर सकते, उसके साथ में जुड़े जाते, सुनना ही पड़ता है व्यवस्थित. तो वी ऑलवेज ट्राई टू बी विद द एक्सपीरियंस व्हेन वी आर इन फ्रंट, और किसी के साथ में आजू बाजू के साथ में बात नहीं कर सकते क्योंकि वो गलत दिखाई देगा. तो मतलब आगे बैठ के सुनते हैं तब उसी म्यूजिक का एक अलग परिणाम हम महसूस करते हैं, पीछे से सुनते हैं तो अलग महसूस करते हैं. तो मतलब ये बीइंग विद द एक्सपीरियंस उसके बारे में है. यू आर फोर्स्ड टू बी विद द एक्सपीरियंस व्हेन यू सिट फ्रंट सीट. ओके, देन क्रिएट हैबिट ऑफ जनरेटिंग रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स डेली यूजिंग म्यूजिक. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स को जनरेट करने के कई तरीके हैं, फॉर एग्जाम्पल मेडिटेशन. वैसे म्यूजिक इज ऑल्सो वन ऑफ द वेरी पावरफुल मीडिया और वेरी पावरफुल rather technique to generate relaxation response which we must do every day at least once. Roz jhadu marte ghar mein waise man ke andar ka jhadu hai usko maar dena chahiye. Give a place to chanting omkar, stotra, mantra or any sacred chant permitted by your religion. Again, it's not that ki bhai omkar hi karna chahiye, it's not that ye stotra hi bolna chahiye. Jo bhi kuch aapke religion ne permit kiya ho, wo kuch bhi, उसका चैंटिंग ये आपकी रूटीन में होना चाहिए. अगर मतलब कि किसी भी तरह से अपने इस इंस्ट्रूमेंट को यूज करने का तरीका, जरिया या तो उसका मतलब कि एक वेंट अपनी रूटीन में होना चाहिए तो हम अपनी गुड हेल्थ मेंटेन कर सकते हैं. कई सारी बातें और भी थी पर काफ़ी सारा समय हो चुका है तो मैं अभी मतलब अपनी वाणी को विराम देता हूँ. आपने बड़े पेशेंट तरीके से मुझे सुना है, मतलब सबके माइक म्यूट है तो मैं मानता हूँ कि सबने पेशेंट से सुना ही है. थैंक यू सो मच. और मुझे इस मंच पर ये आपने विचार प्रस्तुत करने के लिए बुलाया है, इसके लिए भी थैंक यू सो मच. नमस्कार. मैंने जो पंडित शब्द का प्रयोग किया था अब मुझे उसमें और एक प्रीफिक्स जोड़ने की इच्छा हो रही है, महापंडित. क्योंकि जिस तरह से ज्ञान की धारा बह रही थी मुझे लग रहा था कि कितनी बूंदे लूं या गागर में सागर भरूं. यानी जब ज्ञान इतना आनंददायी होता है तब उसको कैसे लूटा जाए यही विचार आता है. हालांकि ये इंटरैक्टिव सेशन का हमने सोचा था पर आपका प्रेजेंटेशन होते होते जो उत्कंठा मन में पैदा होती थी उसका जवाब अगले वाक्य में हमको तुरंत मिल जाता था. यानी म्यूजिक में जिस तरह से एक्साइटमेंट और रिलैक्सेशन या टेंशन एंड रिलैक्सेशन होता है वो ही मध्य लय में आपके वक्तव्य में थ्रू आउट योर प्रेजेंटेशन वो भाव निर्माण हो रहे थे और कहीं ना कहीं उत्कंठा निर्माण हो रही है तो उसका निराकरण भी या उत्तर भी मिल रहा है. तो ये प्रवाह चल रहा था. आपने एक बहुत बढ़िया जिक्र किया इसलिए क्योंकि मैं बड़ौदा का हूं और अभिमानी बड़ौदा का हूं, बेहद स्वाभिमानी हूं. सूफी इनायत खान साहब का आपने जिक्र किया, हजरत सूफी इनायत खान, और ही वाज डेफिनेटली फर्स्ट एम्बेसडर ऑफ इंडियन म्यूजिक टू वेस्टर्न वर्ल्ड.
1910 में वो सबसे पहली बार अमेरिका में गए। टाइटल जो आपने बताया मिस्टिसिज्म ऑफ साउंड एंड म्यूजिक, यह जो उन्होंने काम किया था वो इतना डेप्थ में उन्होंने किया, उसी से आकर्षित होकर उनका एक फॉलोअर फैन फॉलोअर्स अमेरिका में ही नहीं परंतु रशिया में, उसके बाद में नेदरलैंड्स, फ्रांस, जर्मनी इत्यादि यूरोपियन कंट्रीज में और बाद में अफ्रीका तक। तो म्यूजिक और उसके साउंड का जो महत्व है और उसकी ऑफ कोर्स उसका अध्यात्म से जो संबंध है उस पर शायद प्रकाश पौर्वात्य फिलोसॉफी के एंगल में डालने वाले वो पहले यानी वेस्टर्न वर्ल्ड के लिए विद्वान थे जिसके जरिए उनको रिकग्निशन मिला। तो ये गौरव की इसलिए बात है कि जिस कॉलेज में हम अभी बैठे हैं उसके जो स्थापक प्रिंसिपल थे प्रोफेसर मौला बख्श, उनके वो पौत्र थे। आपने बताया हालांकि कंटेंट इतना ज्यादा है कि उसके ऊपर कहीं भी पिन पॉइंट करेंगे तो उसको टाइटल बनाकर एक नया वेबिनार हो सकता है और उस पर मनन चिंतन अध्ययन हो सकता है। पर उसका एक कंक्लूजन मैं यानी बिल्कुल विस्तार से तो मैं नहीं बता सकता, एक बेहद इंपॉर्टेंट उसका पहलू मुझे जानने को मिलता है कि म्यूजिक साउंड एज अ हीलर, म्यूजिक एज अ थेरेपी और उसकी पेडागॉजी से लेकर उसका मेडिकल साइंटिफिक बेस, इसको कहीं ना कहीं अगर हम हमारे करिकुलम में ग्रेजुअली फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर मास्टर्स के आखिरी सेमेस्टर तक जोड़ें तो रिसर्च का एक जबरदस्त बेस बन सकता है। क्योंकि आपने जो बताया क्वालिटेटिव रिसर्च वो कितना समाज उपयोगी होता है वो एक प्रश्न चिन्ह है, अच्छी बातें उसमें से पैदा होती है उसमें कोई शक नहीं है, परंतु कहीं ना कहीं इस माध्यम के जरिए क्वांटिटेटिव रिसर्च हो सकता है और वो समाज अभिमुख हो सकता है, समाज को उसका फायदा हो सकता है बिल्कुल डायरेक्ट हेल्थ के मामले में। और उसके लिए अगर आवश्यक हो तो मेडिकल साइंस और अन्य जो ब्रांचेस है उसके साथ इंटरडिसिप्लिनरी एक प्रवाह नया शुरू हो सकता है और संगीत विद्या शाखा में एक क्रांति हो सकती है। और तो बहुत सारा कहने के लिए है परंतु समय की सीमा है और हमारे बीच दो मूर्धन्य बेहद अनुभवी गुणीजन उपस्थित हैं, साथ में ही प्रोफेसर प्रवीण उद्धव जी भी जुड़ गए हैं, उनका भी मैं स्वागत करता हूं। मैं सबसे पहले नम्र निवेदन करता हूं कि देवेंद्र जी कुछ दो शब्द हमें कहें, उसके बाद मुकेश जी को भी मैं निवेदन करूंगा कि आशीर्वचन हमें दें और हमें उपकृत करें। देवेंद्र जी मैं आपको पहले आमंत्रित करता हूँ। धन्यवाद खिलकर साहब। सबसे पहले मैं आदरणीय मेहता जी को प्रणाम करता हूँ। हेमंत कोठारी उनका नाम, हेमंत कोठारी, सॉरी पंडित हेमंत कोठारी जी और डॉक्टर मुकेश गर्ग जी, भावसार जी, हमारे बहुत सारे विद्वान लोग हमारे बीच उपस्थित हैं, सभी को मैं प्रणाम करता हूँ। ये साइंटिफिक अप्रोच ऑफ म्यूजिक टू बॉडी माइंड एंड सोल, इससे बढ़िया और नहीं हो सकती। बस मुझे थोड़ा सा एक बात ये मैं कहना चाहता हूँ कि जो भी जितने भी एग्जाम्पल्स कोठारी साहब ने दिए सारे बाहर के वैज्ञानिकों के दिए, हमारे ऋषि मुनियों ने जो काम किया या जो जिनकी यात्रा को करते हुए आज तक हम यहाँ पहुंचे हैं, तो उसका भी अगर हमको थोड़ा सा, क्योंकि जो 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 जिन साइंटिस्ट का आपने रेफरेंसेस दिए हैं, जो आपने जिनको स्टडी किया है वो बहुत अच्छे हैं, आपने बहुत सारे एग्जांपल्स भी दिए, बहुत सारी प्रैक्टिकल चीजें आपने बताई, उसमें नो डाउट अबाउट इट, बट उनसे हमें कुछ ऐसा महसूस हुआ कि हमारे जो देश के जो हमारे विद्वान थे, हमारे जो शास्त्रकार थे जिन्होंने इतनी रिसर्च की उस वक्त से लेकर के संगीत की जो आज तक हमारी यात्रा जो यहाँ तक पहुँची, वो मुझे लगता है वो शायद कुछ पीछे छूट गई, क्योंकि उनका कल्चर अलग है,
उनका संगीत अलग है, उनका जो संगीत है वो शरीर के लिए है, लेकिन जो हमारा भारतीय संगीत है वो हमारी आत्मा के लिए। जब हमारी आत्मा के लिए संगीत है तो हम उस आत्मा के संगीत के लिए थोड़ा हमें उसके लिए भी थोड़ा विचार करना चाहिए। एक आपने उदाहरण दिया कि यमन में अगर कोमल ऋषभ लग जाता है तो चौंक जाते, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन हमारा जो फिल्म जगत है, हमारी फिल्म इंडस्ट्री है, वो किसी भी राग में कोई भी स्वर कहीं भी लगा देते हैं और उसको इस तरह से अरेंज कर लेते हैं, वो हमें कहीं भी नहीं खटकता। और उसको उस तरह से, क्योंकि हाँ हो सकता है उसको उस फ्लेवर के साथ उसको हम वो परोसते हैं, और ये इंटेंशनली वो लगाते हैं, और ये अनइंटेंशनली लग जाता है, तो ये हो सकता है ये हमें खटकता हो। लेकिन स्वरों का जहाँ तक संबंध है, ये हमारी, चूंकि वो एक यमन की जो पिक्चर है वो हमारे मन मस्तिष्क में उस तरह से, और पर्टिकुलरली मैं कहूँगा जो हमारे जो शास्त्रीय संगीत के हमारे जो विद्वान हैं उनके दिमाग में जो इमेज बैठ गई है, मैं समझता हूँ उनका, और जो हमारे सुगम संगीत के जो हमारे कलाकार हैं या हमारे फिल्म इंडस्ट्री के लोग हैं, उनकी अप्रोच कुछ डिफरेंट है। हम एक तरफ तो नीरेगा कोई करेंगे और सारे का मना ही नहीं है, तो उसका मतलब ये, और वो तो उनके लिए वो तो ये देखते हैं कहाँ एस्थेटिक सेंस सौंदर्य को, उसको हम कहाँ से लेकर के कितना हम लेकर के आए। तो उसके अलावा कई सारी बातें आपने बहुत ही महत्वपूर्ण कही। एक आपने ओंकार चैंटिंग की बात को आपने कई बार रिपीट किया, और ओंकार चैंटिंग आपका जो बीज मंत्र है उसका मैं भी समर्थक हूँ। सम्माननीय डॉक्टर केलकर जी के माध्यम से आपका बीज मंत्र मुझ तक पहुँचा है, और मैं उसका नियमित अभ्यास करता हूँ, और उसका मुझे बहुत कुछ बहुत फायदा भी हुआ है। लेकिन मैं एक चीज जो हमारे सनातन धर्म को न मानने वाले हैं उनके लिए क्या कुछ कोई डिफरेंट अप्रोच भी हो सकती है क्या, इसके लिए थोड़ा मतलब विचार। जी जी सर जी, हाँ नहीं आपके बात सही है। लास्ट पहले वाले बातों के बारे में मैं बात नहीं करता हूँ, अभी लास्ट जो आपने बताया उसके लिए क्या हो सकता है। ओमकार ये एक बात है, पर अकार उकार मकार मतलब कि जो अ है आ, मतलब कोई भी सिलेबल जैसा कि बीज मंत्र है ल व य र श स ह, कोई भी मतलब किसी भी प्रकार का उच्चार वो चल सकता है। मतलब ऐसा जरूर नहीं कि ओंकार ही करना चाहिए, क्योंकि तो जैसा मैंने बताया कि शब्द अनुसंधान, नाद अनुसंधान, भाव अनुसंधान, कि मतलब कि अगर मंत्र है तो उसके उसको सिर्फ उच्चार करेंगे तो उसके उससे एक प्रकार का एनर्जी आपको मिलने वाला है। अगर क बोलेंगे तो क की एनर्जी मिलने वाली, वो आप क को माने या न माने, परंतु उसके साथ साथ में उस मंत्र की मंत्र का अर्थ भी आप जानते हो तो अर्थानुसंधान हो गया। उसके साथ साथ में उस मंत्र जिस देवता के बारे में अगर है उस देवता के बारे में भी आपको आस्था है तो भाव से भी आप जुड़ गए। मतलब कि तीनों तीन लेवल पर आपको उसका परिणाम मिलेगा। तो ऐसे मतलब कि ओमकारी है ऐसा कुछ नहीं, जो भी सेल्फ क्रिएटेड साउंड, दैट्स अ सिंपलेस्ट आई मीन बॉटम लाइन। थैंक यू, आपने काफी सारी मतलब कि थोड़ा बहुत मैंने जिक्र करने का प्रयत्न किया परंतु शायद वो कम रहा। और एक एक आपने एक बात कही कि राग शब्द का जो प्रयोग है वो ब्रह्मदेशी में सबसे पहले आया, लेकिन ये शास्त्रीय संगीत शब्द ये कहाँ से पैदा हुआ, ये हमें थोड़ा सा इसके बारे में हमें थोड़ा हमारा ज्ञान वर्धन करने का कष्ट करें, क्योंकि कहीं शास्त्र में शास्त्रीय संगीत, कहीं किसी भी ग्रंथ में शास्त्रीय संगीत नाम का शब्द कहीं से नहीं आया। जी बताओ। जी सर, एक्चुअली आपने बहुत ही परफेक्ट पॉइंट पढ़ा। बेसिकली जो क्लासिकल नाम का जो शब्द है उसका वो ट्रांसलेशन, क्लासिकल म्यूजिक जो वेस्टर्न लोग कहते हैं क्लासिकल, मतलब क्लासिकल एरा,
क्लासिकल मतलब कि वो मोजार्ट का म्यूजिक, फिर वो बाग, बीथोवन वगैरह जो भी वो हो गए, हैंडल है, ब्राह्म्स से, तो ये इनका जो क्लासिकल म्यूजिक नाम का जो क्लासिकल शब्द प्रयोग है उसका भाषांतर शास्त्रीय ऐसा हो गया, ऐसा मेरा मेरा मानना है। पर हो सकता है राजेश जी या तो फिर मुकेश सर, वो उसका अथॉरिटी, वो उसके ऊपर ज्यादा बात और सही बात करते हैं। लेकिन सर ये मेरी जिज्ञासा ये है, I want to know about that when it was introduced in Hindustani music. It is I would like to know about it. इसका संबंध जी पंडित जी, actually किसी एक व्यक्ति विशेष ने इस शब्द का प्रचार किया ऐसा ज्ञात नहीं होता, परंतु मैं एक उसमें इनपुट देना चाहता हूँ। अलग अलग लोगों ने उसकी अलग अलग व्याख्या की है। जैसे टिंडे साहब ने उसके लिए कहा था, आज उनका मृत्यु दिन है, वैसे स्मृति दिन है पंडित के जी टिंडे साहब का, तो उस बाने हमने उनको याद भी कर लिया। उन्होंने एक टाइटल दिया है राग संगीत, क्योंकि हम जो गाते हैं वो राग उसमें केंद्र स्थान पे है और उसका अपना कोई शास्त्र है, उसके नियम है, इसलिए शास्त्रीय संगीत। परंतु शास्त्र तो फिल्म का भी होता है, फिल्म म्यूजिक का भी होता है, लाइट म्यूजिक का भी होता है, तो इस टर्मिनोलॉजी को हम ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। उसका एक उपाय डॉक्टर अशोक रानाडे जी ने बताया है, उन्होंने अलग अलग पांच कैटेगरीज की है बताई है, आदिम संगीत, लोक संगीत, पॉपुलर म्यूजिक, आर्ट म्यूजिक और डिवोशनल म्यूजिक। तो आर्ट म्यूजिक जो है उसमें स्पॉन्टेनियस क्रिएटिविटी ये उसका केंद्र बिंदु है, तो अगर उसको स्पॉन्टेनियस क्रिएटिविटी केंद्र बिंदु अगर माना जाए तो उस कैटेगरी में आज का राग संगीत बैठ सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि वो बेहद ही शास्त्रोक्त या शास्त्र शुद्ध टाइटल है, ऐसा मुझे लगता है। आपने दो तीन बिंदु उठाए कि हेमंत जी ने हमारे ऋषि मुनियों ने जो कॉन्ट्रीब्यूट किया उसके बारे में जिक्र नहीं किया, परंतु एक्चुअली उन्होंने किया है राग चिकित्सा, फिर एक गांधर्व तत्व, फोर्थ सेंचुरी बीसी में उन्होंने जो पुस्तक थी उसके बारे में उल्लेख किया, फिर राग चिकित्सा, उसमें थेरापिटिक रोल ऑफ म्यूजिकल मेलोडीज, ये बड़ी एंशियंट टेक्स्ट है। फिर स्वामी हरिदास ने भी 16th सेंचुरी में जो जिक्र किया है, फिर संगीत सुधा 17th सेंचुरी का वर्क इत्यादि उन्होंने जिक्र किया। मेरा कहने का मतलब है इन ग्रंथों में चाहे लिटरेचर अवेलेबल है पर उस पर अभ्यास करने की आवश्यकता है। हेमंत जी ने जो कोट किया वो एक्चुअली जो एडवांस साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स है उसकी एप्लीकेशन का उपयोग करके जो एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं लास्ट 6 to 7 डिकेड्स में उसका ज्यादातर जिक्र किया है, और वो काम भारत में आधुनिक ऋषि मुनियों ने नहीं किया है इसलिए उन्होंने उसका जिक्र नहीं किया। तो इतना ही मैं इनपुट्स देना चाहता हूं। हालांकि नहीं, वो बात सही है, वो मैंने शुरू में कहा जी, साइंटिफिक अप्रोच ऑफ म्यूजिक टू माइंड बॉडी एंड सोल, तो वो खैर बहुत अच्छी बात है और मैं कोठारी जी का बहुत बहुत हृदय से उन्हें आभार व्यक्त करता हूँ, उनको बहुत बहुत प्रणाम करता हूँ। उन्होंने इतनी इन्फॉर्मेशन, इतनी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन दी है कि जिसको डाइजेस्ट करना मैं तो नहीं समझता कि मुझे ही नहीं, शायद किसी भी श्रोता के बस में आज इतना नहीं, हम सब के लिए ये क्योंकि आपने इतना हमको इतनी फीडिंग कर दी है कि ओवर फीडिंग, अब उसके लिए हमको ढूंढना पड़ेगा हमको कहाँ कहाँ आपके पास तक पहुँचने की हमारी ज़रूरत है, हम उस जो आपने जो स्टडीज की हैं वहाँ तक हम पहुँचें और कुछ उससे हम जानने का सीखने का प्रयास करें। तो ये मैं बहुत बहुत आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कहता हूँ, और कोठारी साहब को मेरा बहुत बहुत नमस्कार, प्रवीण जी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार, प्रवीण उत्तम जी को मैं उनका नाम नहीं ले पाया, तो और आदरणीय डॉक्टर मुकेश गर्ग जी हैं, अब मेरे कहने से मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा, और कोठारी साहब का मैं लेक्चर गजब जिसको कहना चाहिए, मार्वलस, एक्सलेंट, एंड कहना चाहिए कि जिसके लिए हमारे पास कोई शब्द नहीं बनता, इतना हैवी लेक्चर,
जो एक कलाकारों के लिए जो जितना मतलब हमारे भारतीय संगीत के इतना चिंतन नहीं करते जितना चिंतन आपने किया है आपको। थैंक यू सो मच। इन अ वे उन्होंने ऐसे झकझोर दिया है हमको कि अभी 15 दिन तक म्यूजिक फॉर बॉडी माइंड एंड सोल यही चिंतन चलता रहेगा और उसका परिणाम कुछ कंस्ट्रक्टिव आएगा, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है। मैं डॉक्टर मुकेश गर्ग जी से निवेदन करता हूँ कि आप भी आशीर्वचन के दो शब्द हमें कहें। मैं क्या बोलूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि म्यूजिक थेरेपी शब्द के प्रति मेरी कोई बहुत आस्था नहीं रही। जब जब मैं सुनता हूँ, जब जब म्यूजिक थेरेपी वेस्टर्न वर्ल्ड में काम कर रही होगी अपना, और उसके सबूत हेमंत कोठारी साहब ने ज़बरदस्त हमारे सामने रखे हैं, और लेकिन भारत में होता क्या है कि किसी चीज़ को ज़रा सा अध्यात्म से जोड़िए, रागदारी संगीत से जोड़िए, और सीधे सीधे बिना रिसर्च आप कुछ भी कहने के हकदार बन जाते हैं। ये भारत की एक ख़ास स्थिति है। खैर, इस वजह से मुझे भरोसा नहीं होता। राग से रोग चिकित्सा होती है हमारे यहाँ। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर ने भी एक ज़माने में BHU में लेक्चर दिया था 50s में, इससे बुखार उतर जाता है, अमुक राग से खांसी ठीक हो जाती है। तो आचार्य बृहस्पति भी वहीं बैठे हुए थे श्रोताओं में, उन्होंने कहा गुरु किसी राग से अपने घुटने का दर्द तो ठीक कर लें पहले आप। तो ये सब मजाक की बातें होती रहती थी उस जमाने में भी, लेकिन ये राग रोग चिकित्सा ने बहुत कबाड़ा किया है। किसी राग से रोग की चिकित्सा हो सकती है ये तो अभी तक कहीं समझ में आने वाली बात है ही नहीं, क्योंकि एक राग अमुक घराने का गाता है, दूसरा दूसरे घराने का गाता है, तीसरा बिल्कुल तीसरी तरह से गाता है। एक को सुनकर एक घराने वाले को चिड़ पैदा हो जाती है, दूसरे को सुनकर पहले वाले को चिड़ पैदा हो जाती है, आप क्या करेंगे। तो रोग का इलाज कैसे हो, मैं आपको बताऊं, जो मैं नवभारत टाइम्स में लिख रहा था 1990 की बात है, लगभग 89-90 में, तो मुझे एक हुक्म हुआ कि एक कैसेट आया है रिलैक्सेशन, शायद वनराज भाटिया का था वो, म्यूजिक सुनिए और उससे आपको चैन मिलेगा। मैं ले आया और उसको मैंने सुना, सुनते ही बेचैन हो गया। कारण ये था कि अभी आपने षड्ज को सामान रखा है, थोड़ी देर में कोमल गंधार को सा बना लिया, उसके थोड़ी देर के बाद मध्यम को सा बना लिया। ये बिल्कुल ठीक कहा था हमारे कोठारी साहब ने कि आप एनालाइज मत कीजिए, संगीत इलाज आपका तब कर सकता है जब दिमाग बंद कर लीजिए, और अगर दिमाग खुला रखा और आप संगीत के जानकार हैं तो आपका इलाज ब्रह्मा भी नहीं कर सकता। तो ऐसी स्थिति में संगीत का मामला बड़ा भयानक है इलाज के मामले में। देवेंद्र जी ने ये बात कही है कि भाई वो हमारे ऋषियों मुनियों ने और सनातन धर्म ने बहुत काम किया है, किया होगा और किया भी है, इससे कोई इनकार नहीं करता, लेकिन जिस तरह की साइंटिफिक रिसर्च की बात आज की जाती है वो साइंटिफिक रिसर्च हमारे यहाँ कहाँ हुई है। आपने ठीक कहा राजेश जी, बिल्कुल ठीक बात है, हमारे यहाँ नहीं हुई है उस तरह की कोई रिसर्च नहीं है। आप बातें करिए, किसी को वो गप लगेगी और किसी को वो वास्तविक लगेगी। मुझे तो बहुत सारी बातें गप्पे ही लगती रहती हैं, जब जब इस तरह की कोई चीज़ आती है कि राग से रोग चिकित्सा, तो मुझे गप लगती है। एक सज्जन अपने कैसेट बेचने में लगे हुए थे राग रोग चिकित्सा में, कहा अमुक राग को हमने सितार पे बजाया है, सुनेंगे तो आपकी ये बीमारी हो जाएगी। तो मैंने कहा मुझे डायबिटीज़ है, मेरे लिए कौन सा सूटेबल है, तो वो मैं ले आया। अब वो महाबेसुरा सितार बज रहा था तो मेरा तो ब्लड प्रेशर और बढ़ गया उसके साथ। अब ये सब चीज़ें ऐसी हैं कि भारत में भरोसा नहीं होता इसी वजह से। मैं चाहता हूँ हेमंत कोठारी जैसे पंडित इस दिशा में काम करें। उन्होंने कहा कि मेरा कोई मेडिकल बैकग्राउंड उस तरह का नहीं है और ना वो उस तरह से बात कर रहे, लेकिन सच्चाई ये है कि भारत में मुझे नहीं लगता कोई और दूसरा आदमी ऐसा होगा जो संगीत का इतना मर्मज्ञ हो, और साथ ही साथ जो रिसर्चेज हुई हैं उन सबको पढ़ता भी हो, और उसके बेसिस पे अपने संगीत में उनसे क्या क्या चीज़ें रिलेट कर सकती हैं इस पर बात भी कर रहा हो। तो ये बहुत बड़ी बात है,
दूसरा उन्होंने गजब का काम ये किया कि हिंदी भाषा और अंग्रेजी भाषा के साथ जिस तरह अपना व्याख्यान दिया है कि हर एक के बस की बात नहीं है, सिर्फ अंग्रेजी समझने वाला भी उनकी सब बातें समझेगा, सिर्फ हिंदी समझने वाला भी उनकी सब बातें समझ जाएगा। ये विलक्षण दुर्लभ गुण है जो हमारे हेमंत कोठारी साहब में है। वो गायक तो आला दर्जे के हैं ही, संगीतकार तो हैं ही, वो मैं जानता हूँ उन्हें अच्छी तरह से, तो मैं उनको हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। मेरे ज्ञान में बहुत वृद्धि की है उन्होंने अपने इस व्याख्यान से। राजेश जी आपका भी बहुत आभारी हूँ कि आपने ये इतना बड़ा आयोजन किया है, और गौरांग भावसार जी जो इससे जुड़े हुए हैं, आप सब लोगों का मैं बहुत आभारी हूँ कि मेरा वास्तव में 2 घंटे कैसे निकल गए मुझे पता नहीं चला। म्यूजिक थेरेपी की बात हो रही हो और 2 घंटे आपके निकल जाएं, एक आदमी बोल रहा हो सिर्फ, ये बहुत ही मुश्किल बात है। तो मैं समझता हूँ कि इस सब दिशा में ऐसे काम होने चाहिए, लेकिन अभी मैं एक बात से बहुत भयभीत हूँ, और वो भय मेरा इस बात से है कि ये जो यूनिवर्सिटीज में म्यूजिक थेरेपी जैसा कोई डिप्लोमा कोर्स या कोई और कोर्स चलाने की बात हो रही है, बेशक वो होना चाहिए, लेकिन अभी उसके लिए प्रॉपर उचित समय नहीं है, क्योंकि अभी कोई रिसर्च नहीं है। वो गप्पें शुरू होंगी और उन गप्पों के बाद में जिस तरह का एक कबाड़ा होगा म्यूजिक थेरेपी के नाम पे, उससे मुझे डर लग रहा है। ये जरूरी नहीं है कि मेरा डर जो है वो सच्चा ही हो सकता है, बहुत सारे अच्छे परिणाम भी उसके आने लगे, लेकिन रिसर्च होनी चाहिए। अभी रिसर्च हो, उसके बाद में भारतीय संगीत से उसे जोड़कर देखा जाए, जैसा कोठारी साहब कर रहे हैं, ऐसा कितने लोग कर रहे हैं हमें ये बताया जाए, नहीं कर रहे। म्यूजिक सुना दो, गाय ज्यादा दूध देती है, हमारे यहाँ हिरण चले आते थे, सब बातें होती हैं। तो मैं चाहता हूँ कि इनसे ऊपर उठकर जो वास्तविक रिसर्च है, जो मेडिकल साइंस जिस तरह की रिसर्च करता है, आज तक कोरोना की दवा तो ढूंढी नहीं गई मेडिकल साइंस वालों से, कितना टाइम हो गया रिसर्च करते करते। अब आप सोचें कि म्यूजिक से उसका इलाज हो जाएगा, ये अभी गप्पें चालू हो जाएंगी फौरन, हाँ हो जाएगा, आप आइए हम, और कह रहे हैं लोग कि म्यूजिक से हम कोरोना का भी इलाज कर सकते हैं। जब ये सब बातें सुनते हैं तो रूह कांपने लगती है कि हे प्रभु, कहीं ऐसा ना हो जाए कि ये म्यूजिक थेरेपी जो है वो धीरे धीरे भारतीय संगीत से विश्वास ही उठा दे हमारा कि यहाँ कुछ होता नहीं है। मेरा विशेष आग्रह है कि इन सब बातों पर विचार करें। हेमंत जी को मेरी तरफ से फिर से बहुत बहुत बधाई, और आपको भी, आप लोगों ने इतने गंभीरता के साथ में इस पूरे व्याख्यान का आयोजन किया। नमस्कार आप। थैंक यू सर सो मच सर। एक्चुअली जो म्यूजिक थेरेपी के बारे में मैंने बोला, उसके प्रति शिक्षा स्तर पर एक जागृति निर्माण हो, और ग्रेजुअली उसका इंट्रोडक्शन होने के बाद भविष्य में अलग अलग ब्रांचेस के साथ कोलैबोरेटिव एफर्ट्स हो, साइंटिफिक इक्विपमेंट्स के सहारे, और वो तभी हो सकता है कि उसकी नींव पहले सेमिस्टर से, इंट्रोडक्शन से लेकर आखिरी सेमिस्टर तक, मास्टर्स तक, नॉट नेसेसरीली कि उसकी इन डेप्थ उसका स्टडी हो, बट उसके पीछे जो छुपा हुआ रहस्य है, उसकी जानकारी, बेसिक जानकारी, इंट्रोडक्टरी जानकारी अगर देना शुरू हो जाए तो उस दिशा में एक जागृति निर्माण हो सकती, इतना ही मेरा आशय है। आपने बहुत ही बढ़िया शब्दों में मूल्यांकन किया और हमें प्रेरित किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वैसे प्रोफेसर प्रवीण उद्धव जी हैं, कल उनका प्रेजेंटेशन होगा, मैं क्योंकि बहुत ही कम समय रहा है, हमको बहुत ही जल्दी खत्म करना पड़ेगा, क्योंकि उसको वाइंड अप करके घर पहुंचना है, लॉकडाउन के लिए सिर्फ आधा घंटा बचा है, तो मैं ज्यादा समय आप सबका नहीं लूंगा। डॉक्टर प्रोफेसर डॉक्टर उमा अय्यर मैडम जो कि डायरेक्टर है मैनेजमेंट डेवलपमेंट सेंटर, उनका सहयोग हमें मिला, उसके लिए हम उनके आभारी हैं। जितने लोग सुन रहे हैं उनको मैं फिर से निवेदन करता हूं कि कल शाम 6:25 पर हमारा वेबिनार शुरू होगा, आप आ जाइए, आप सब जरूर लाभान्वित होंगे, इसी आशा के साथ कि कल फिर मिल रहे हैं।